Stand up. I'm scared. Oh! What the hell? Is this... What? Is some... Are you guys... You have to duck down. What? You have to duck down. I did not... You have to think about when it's coming to you and duck down. That first one hit me right in the mouth. What kind of, oh, Jesus. You told me it was coming from this way. Which, oh! What? Duck down. I don't. Nikki doesn't need a bigger room. Nikki doesn't even have her. Jesus. Oh, there's more than one. How many bottles? Oh. What? Nikki doesn't have her blindfold on. Yes, she does. Hi guys, welcome. So please, those of you who want to join, are welcome to join in. Just wanted to show you, start your day off with a stupid and funny prank that I found on TikTok. Okay, so let's get this party started. बहुत कुछ है दिखाने के लिए, because एक नया section के साथ शुरू करते हैं आज. Okay. So as seen on करके there is a section यहाँ पे, एक second. Okay. तो silky soul. Okay. Simi Raman ji, welcome ma'am. Welcome. Hello. Silky soul wants to call me Rachu. थोड़ा कुछ ज़्यादा हो गया, but it's okay. Thank you. Okay, Silky Soul ji, I think if you are here to prank, you'll have to exit. Okay, Pranav Kumar sir, welcome. Okay, so here, just want to show you what's happening with Richa Chadda ji. Okay, yahan pe thoda, oops. Okay, so so she's writing a poetry because it is hot and it is very, very humid in India right now. So left the house as Haseena, reached as Paseena, hai garmi. So you can see what is happening here. Let's try to understand what these ladies are trying to do on the internet. Okay, so next is, found some really, really interesting news on Mr. Chunky Pandeji. Unfortunately, ये भी जा रहे हैं साउथ. ठीक है, इफ यू कैन सी दिस, चंकी पांडे सरदार एक्सक्लूसिव अपडेट. ओके, बॉलीवुड एक्टर इज मेकिंग हिज डेब्यू इन कॉलीवुड. लैला मेकिंग हर अपीयरेंस आफ्टर 16 इयर्स. सो लैला करके देयर इज दिस. ओके, सो सरदार, वन सेकंड, इफ यू सी लैला, आई डोंट नो इफ यू गाइस नो लैला, बट शी इज लाइक अ heroine from probably like 20 years ago in Telugu, and she is, yeah, Chunky Pandey is going south, as you can see, because his daughter has gone to Tollywood. I think he is going further south, as you can see. So Silky Soul ji wants to see me in a swimsuit and show myself. Okay, so trust me, sir or ma'am, you wouldn't want to see that. Okay, so Chulmano Dena Hoga 294 crores, some breaking news related to Panvel farmhouse. Wow. Okay, Pranav Kumar sir, thank you so much for that idea. That breaking news, really appreciate that. Okay, so let's see. So I don't know how believable this news is, because yahan pe saloon kada shanmugam
is exclusive cinema updates from Tamil. So Tamil movie may Kollywood. The Tamil movie is called kingdom is called Kollywood, and this is where he is going. Yaar ye silky soul ab fir se aaye. I just don't want to use any bad words right now. I'm in a really good mood, but CA guest, okay. You can catch up, sir. Don't worry. Thank you. Appreciate that. Yaar, Telugu mein there is this quote called "Rakkaadte kani dokkaadu," means unless you work, you won't have bread on the table, right? We are not rich like all these nepo kids and everybody. So we have to work for a living. So please focus on your meeting. Okay, so I also wanted to show you aur kya kya dikh raha hai yaar ye silky soul ko bhagate hain yahan se. Okay, block user, bye silky soul, love you too. Okay, so here Carolyn ji, welcome ma'am, how are you? Thank you for the flower and the heart, really appreciate that. Sarika ji, welcome ma'am, thank you. Okay, so here if you see I just want to show you some. Let me update here, as seen on news, okay, or internet, how about that is the name of the segment for those of you who are just joining in, as seen on the internet. Oh yaar kya ho gaya, okay, as seen on the internet. Okay, so please, if anybody knows ki ye sach hai ki jhoot news hai, so please you can keep updating me. Okay, kabhi Eid kabhi Diwali. Okay, as you can see, this movie is trending. Dadaji is acting with a girl who is like 40 years younger. Ye to sab record tod dega shayad age difference ke hisab se. Waise age difference ka I wanted to show you kya kya chalta hai US में, बिकॉज जस्ट वॉन्टेड टू शो यू कि यहाँ पे भी कुछ कम टैलेंटेड पब्लिक नहीं है. सो रिचर्ड गियर इज जेंटलमैन हु इज हीरो लाइक मेरी मम्मी के बचपन में, बट ही हैज अ वाइफ एग्जैक्टली हाफ हिज एज. सो देर आर टैलेंटेड पब्लिक नो मैटर वेयर. यार एक सेकेंड, ये डेली मेल इतना कचड़ा वेबसाइट है. But I just wanted to show you the picture. Yahan pe ye dada ji aur ye didi, they are, so this 40 age difference, this 40 year age difference is matlab itna kuch shock hone ki baat nahi hai koi. Theek hai, Salman Khan's bhaigiri it seems. I want to laugh too after eating bread, okay. Okay, thank you sir. Okay, so thank you ma'am. Okay, so let's see what is happening here. So, Salman Khan's bhaigiri, this is what has been trending. Itna mushkil se trend karwa rahe hain dadaji ka, it's just so funny. And let me see, just want to make sure, thoda lag raha hai ki kuch gadbad hai yahan pe internet mein, something, I feel like something is happening. Okay, ठीक है. सो इसको तो हटाओ यार. एज यू कैन सी, आई थिंक लास्ट टाइम आयुष या अभय, आई थिंक अभय सेड दैट कि ऑल दीज फैंस आर ट्राइंग टू क्रिएट दीज पोस्टर्स एंड ट्राइंग टू ड्रम अप दिस होल, मतलब उसका पॉपुलैरिटी ये मूवी का, ये कभी ईद कभी दिवाली का, बिकॉज वेंकटेश एंड ये दीदी पूजा हेगड़े. पूजा हेगड़े लास्ट वन ईयर में रिलीज हुआ, एवरी तेलुगु मूवी में हीरोइन है और जिंदगी में कभी नहीं दिखेगी 2023 से. सो अभी जो भी देखना है देख लीजिए बस. दैट इज अनफॉर्चुनेट नेचर ऑफ मूवीज हियर. ओके, सो लेट्स क्विकली गो. यार ये ट्रेंड देख लिया, मिया का बहुत ज्यादा आजकल चल रहा है, कभी ईद कभी दिवाली. ओके, so we have always promised ki we are going to make sure we are going to expose hypocrisy. So yahan pe kisi ko dikh raha hai hypocrisy, so I just want to see if anybody figures this out. Iska bhai lady reporter ko abuse karta hai, video bhi hai available YouTube par.
ओके इंटरेस्टिंग. इसका भाई मतलब सलमान का भाई. ओके ओके थैंक यू सर प्रणव कुमार जी. ओके सो आई जस्ट वांटेड टू शो यू आजकल दीदी इज वेरी वेरी बिजी बिकॉज मूवीज तो नहीं है बट कुछ ना कुछ चक्कर चला के रोटी कमाना है ना तो क्या कर रही है फ्रेशली वॉश्ड एनॉमली हेयर केयर फीलिंग इट सीम्स कैंट कीप माई हैंड्स आउट ऑफ माई हेयर. सो द पॉइंट यहाँ पे जो नोट करना है इतना शू क्लॉजेट मलाइका दीदी की तरह इसका भी क्लॉजेट फुल ये लेदर है कि क्या है मालूम नहीं है बट वो तो बोलेंगी थी हमको ही पता करना पड़ेगा बट ये पूरा अच्छा है क्लॉजेट ये वो सब ठीक है बट देखना पड़ेगा इस दीदी का हेयर. ठीक है इफ यू सी टिल नाउ प्रियंका चोपड़ा अंटिल शी हैड लेट्स ओपन दिस एंड सी एनॉमली हेयर केयर. ओके सो एनॉमली हेयर केयर इज either her product or she has invested in this Priyanka Chopra. Oh there you go. Founded by Priyanka Chopra. If you can see this, Anomaly Hair Care is founded by Priyanka Chopra. And I want to show you something very very interesting. Look at her hair right now. Okay, yahan pe dekhiye uska hair and till she founded the Anomaly Hair Care product. Till Didi founded the Anomaly hair care product, she never had curly hair like this. Okay, so that is the biggest joke here. I have always, if I remember Priyanka Chopra, I only know her as the girl with this always straight hair. Hello, ma'am. Pretty, how are you? Hey, how are you? I'm good. So Sarika ji, good to see you. Thank you, yaar. I think tera voice kuch matlab aa nahi raha hai. Wo PC ki wajah se. Ek hi aadmi ko attention mil sakta hai ek baar mein. Yeah, I think now I can hear you just fine. Yeah. Can you hear? Okay, let's see if you can maybe come near the microphone a little bit. So Sarika ji also confirms that it is her product, and as you can see here, it is founded by Priyanka Chopra. The problem here is, abhi tak Didi has perfectly coiffed hair, like perfectly straight hair and everything. Suddenly Didi ko itna kuch ye pasand, aisa hair matlab kaise pasand aana shuru ho gaya malum nahi. That is the hypocrisy and bullshit of this lady. So that's something I wanted to show you. Okay next aayega mera production house ka tatti. Let's do this. Okay just wanted to show you guys this. Ek second yaar sound thoda how to decrease it. Decide karega ki kaun sa qaidi finale warrant ki taraf badhega. So I just wanted to show you क्या कुछ हो रहा है इतना कुछ ड्रामाबाज लॉकअप शो में. इफ यू ऑब्जर्व इतना स्क्रिप्टेड हो गया है कि दीदीज का एक्सप्रेशन अंकल्स का एक्सप्रेशन इज ऑल्सो लुकिंग लाइक इट इज स्क्रिप्टेड. आई मीन आई डोंट अनफॉर्चुनेटली मेरा एक्सेस नहीं है इसका. आई डोंट इवन वॉन्ट टू गेट एक्सेस एंड पे फॉर दिस बुलशिट. बट जो भी पब्लिक देख रहा है जस्ट होप दे अंडरस्टैंड दैट दिस इज ऑल स्क्रिप्टेड. यहाँ पे इफ यू सी व्हाट्स हैपनिंग. एक सेकंड आई डोंट नो हाउ टू पिन द स्ट्रीम यार्ड लिंक सो आई एम जस्ट पोस्टिंग इट अगेन. दोस ऑफ यू आई थिंक प्रीति इफ शी वांट्स टू जॉइन अगेन और एनीबॉडी एल्स. ओके सो हियर इफ यू सी छोटा पैकेट बड़ा धमाका एंटरटेनिंग प्लस इरिटेटिंग बोथ एट द सेम टाइम है वो. आजमा और अंजलि में मुझे अंजलि स्ट्रांग लगती है. कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपको बैड. So 40-year-old aunties, 30-year-old uncles, मतलब everybody जिसका कुछ मतलब काम धंधा नहीं है सब लोग आ जाओ फेकता कपूर के शो में और try to say कि तुम्हारा कुछ सीक्रेट है जो तुम बोलना चाहोगे and all that. So it's supposedly this show's ratings are like climbing up and everything. So just feel sorry. जेल का concept समझ नहीं पड़ा. अगर आपको लगता है पायल का भी नाम होना चाहिए. यार एक सेकंड
I wanted to show you the specific one is there, yaar. जजमेंट डे अभी भी खत्म नहीं. सो आजकल कंगना दीदी इज गिविंग अ लॉट ऑफ इंटरव्यूज. इफ यू नोटिस हाउ शी वाज सपोर्टिंग अजय देवगन फॉर वॉट एवर ही सेइंग अबाउट द हिंदी फिल्म इंडस्ट्री, यू माइट हैव नोटिस. एंड दीदी के कपड़े तो ऑलवेज लाइक अमेजिंग, राइट? मतलब कौन है जो इतना अच्छा सिलाई कर सकता है मालूम नहीं है. बट अनुज जी सर वेलकम. ओके, so here I wanted a specific video yaar, abhi mil nahi raha hai. But if you see any of these things that they keep releasing as teasers and promos, I just want to find out somebody who watches this. Abhi tak mujhe mila nahi hai, but just want to interview that person to see kitna enriching hai life, you know, for seeing lockup kya kya matlab देखने को मिल रहा है. ओके, सो लेट्स सी, जस्ट वांटेड टू शो यू समथिंग दैट इज हैपनिंग ऑन ट्विटर. ओके, सो फ्रॉम द पास्ट टू डेज आई वाज लाइक यार भाई क्या हो रहा है ये सब कुछ. एंड देन आई फिगर आउट कि आई डोंट नो हु दिस गाय इज अनफॉर्चुनेटली, बट पूरा ओह आई नो दिस गाय. GQ, okay, most influential young Indian awards. So abhi film fair ho gaya, GQ tak bhi. Oh my god, what is this Didi wearing? I thought something, it was something else. Okay, sorry. Kangana was saying her respect to Yogi, beggars are going to go to any length to get attention. Oh wow, okay, interesting. Leonora ji, thank you ma'am, I didn't know that. But yeah, lockup ka to yaar, I don't know, just desh ka udharan hoga definitely because of that show. Okay, so if you see GQ most influential young Indian awards, ye log kya kahe ki itna influential ban gaya hai malum nahi hai. This is apna Mia ka nephew, I think. And then this lady is wearing a dress which I don't even know. Ye matlab ye purse hai ki ye dress hai, I don't know. And then ye didi to the best outsider with all the insider perks. And then Sara didi ya Sara bhai bulao malum nahi hai. Okay, so here, oh, okay. So this is the guy I was trying to see. Dheeraj Dhupar. धीरज दूपर मेरे से भी ज्यादा मेकअप करके आ गया. ओके, सो बट हु इज धीरज दूपर? एनीबडी नोस यार? फर्स्ट ऑफ ऑल कमेंट्स नहीं आते हैं जल्दी यूट्यूब से, इतना लैग है. सो सेकंड लेट मी सी. ओ भाई क्या हो यार, आज तो पूरा स्पैम ही स्पैम डे है. Moses DZ, आपको हेपेटाइटिस बी से यू गॉट रिलीफ, वेरी गुड सर, आई एम वेरी हैप्पी. बट ये ईमेल भी लिख दिया डॉक्टर सोलोमन का. ओ माय गॉड, सॉरी गाइस, यहाँ पे कुछ भी चल रहा है. ओके, सो धीरज धूपर, एक सेकंड, लेट्स सी हु इज धीरज धूपर. धीरज धूपर, okay, so for all of you who are just like me, who have no idea who Dheeraj Dhupar is, there you go, I found it. Indian actor, Kumkum Bhagya, Sasral Simar ka aur Kundali Bhagya. Oh, chaliye, inka bhi 4.2 million. Ek second. इनका भी 4.2 मिलियन फॉलोअर्स है, क्या बात है. Okay, so he has arrived at the GQ awards. As you can see, इतना मतलब चिकना, इतना नाइस, गुड. ओके, ये दीदी. सो GQ अवार्ड्स किसके लिए देते हैं, वी विल हैव टू फाइंड आउट. ओके, मोस्ट इन्फ्लुएंशियल किस मामले में, वी डोंट नो. ओके, सो to keep asking questions guys, otherwise aise hi matlab sabko milke pagal bana denge hum.
इतना जल्दी निपटा के मीटिंग, थैंक यू सर, शुक्रिया, अप्रिशिएट दैट. थोड़ा आज मुझे थोड़ा रिलीफ है बिकॉज देयर लॉट ऑफ पीपल लाइक मोसेस डीजी हु हैज सम हेपेटाइटिस बी एंड ही गॉट क्योर्ड ऑफ इट. तो पूरा आज स्ट्रोलिंग और स्पैमिंग चल रहा है यहाँ पे. अनुज सिंह जी मजा. ओके ठीक है, अनुज सिंह के लिए एक ओके समांता दीदी को दिखाते हैं अनुज सिंह जी के लिए. यार अनुज सिंह जी आप थोड़ा थोड़ा रुकिए जरा. ओके सब्र कीजिए बिकॉज दीदी सो ये नयनतारा, आई डोंट रिमेम्बर दिस चिक्स नेम, बट नयनतारा एंड समांता दीदी का आज बजाने वाले हैं. तो प्लीज सब्र करिए थोड़ा बहुत, ठीक है, तब मजा आएगा आपको. आई एम श्योर. ओके पीपल ऑन स्ट्रीट एंड गेनिंग सिंपथी. कुछ ओके सो कृति सरन क्लिकिंग पिक्चर्स विद पीपल ऑन स्ट्रीट एंड गेनिंग सिंपथी. कुछ भी कर ले यार, कुछ नहीं होगा उसका, चोर है. अक्षय कुमार जब तक इलेक्ट्रिसिटी बिल भरने के लिए मूवी करता रहेगा तब तक कृति सेनन जी का मतलब करियर टिप टॉप शेप में रहेगा. इन्फ्लुएंशियल आई थिंक इन सेटिंग द टोन ऑफ पॉप कल्चर, आई नो, और प्रोबेबली इमिटेटिंग वेस्टर्न बुलशिट, प्रोबेबली दैट्स व्हाई दे आर इन्फ्लुएंशियल. ओके सो प्लीज थोड़ा सचनेस हियर. जय श्री राम रचना जी, हाउ आर यू? नमस्ते सर, हाउ आर यू? आई एम ओके, आई एम सपोज टू डू अ लाइव एट 10:30. ओह या सो मीनवाइल आई सॉ योर लाइव एंड ग्रेट. सो टुडेस टॉपिक इज मिशमैश सर. बहुत कुछ है टॉपिक्स बोलने के लिए बट यहां पे राइट नाउ दिस लेडी इज our most famous outsider, jiska hamesha didi ka, she has like full nepo kids ka aukat hai, Kriti Sanon. Aajkal, yes. Pata nahi, Kriti Sanon aajkal snan nahi kar rahi hai barabar. Yahan tak baat maar raha hai. नहीं बट ऐसा कैसे हो सकता है बिकॉज इसको तो GQ's मोस्ट इन्फ्लुएंशियल यंग इंडियन अवार्ड मिला है ये हफ्ता. मोस्ट इन्फ्लुएंशियल यंग इंडियन, पहले इंडियन है क्या वो? ये है या ये भगवान कौन है? ये चुड़ैल कौन है? ये चुड़ैल दीदी है या दादा सारा अली खान? ओ माय गॉड, ये तो अब क्या पोज है, मतलब कोकेन खा के इन्होंने अपना वेट रिड्यूस किया. आप देखो कैसे पोज मार रहे आकर. ये सब पोज कोकेन लेने के बाद ही होते हैं. ये कौन है? इसका ड्रेस कैंची से काट काट के नीचे, और कैंची तो वहां पे बना हुआ है इसके ड्रेस के ऊपर. Who is this? Ada Sharma. Ada Sharma. क्या मुस्कुरा रही है, वाह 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 वाह. लगता है 15-20 ग्राम ज्यादा हो गया शायद आने से पहले. ओए भाई ये भी आ गया, चलो. ओहो ये तो मतलब कोई कोकेन का पार्टी है और ये नहीं है तो कैसे होगा? How is it possible? Oh my gosh. Oh, of course. Dadaji is handing over. Amir Khan is handing over to the most influential. Are yaar. Matlab, Amir Khan, Turkey ka resident, China ka, kya bolte hai aap? China uski rakhel hai. To, ye aise log aakar award denge. To, and especially Indian award de rahe. इनकी पिक्चरें तो इंडिया में चलती नहीं है, चाइना में 2,000 करोड़ दंगल को कहां से टपक पड़े यार. इंडिया में कुछ किसी ने नहीं देखा तो चाइना में कौन है वो देखने वाले?
200 crores. Wow. What is this guy wearing? लुंगी है क्या वो? अभी अभी बर्तन मारने के लिए पीछे जा रहा है. मैं अभी अभी बर्तन मांज के आ रहा हूँ. For your kind information, बर्तन मांज के राइस पका के उसने कर्ड. अरे ये क्या है भाई, ये क्या पहना है इसने? मेरा भी व्हेन आई मॉडिफाइंग मतलब बर्तन क्लीनिफाइंग इट डजंट लुक लाइक दिस. माय ड्रेस डजंट लुक लाइक दिस. या मतलब मैंने पोछा, जो पोछा मैंने अभी अभी मारा है ना वो लग रहा है मुझे. अभी अभी मैंने पोछा मार के पूरा क्लीन किया मेरे किचन को, यही लग रहा है. हु इज दिस गाय अगेन? फोर्ब्स मनु कुमार जैन, ग्लोबल वाइस प्रेसिडेंट ऑफ व्हाटएवर दिस चाइनीज कंपनी Xiaomi. ओके ओके. या या पूरे मेरा भी फोन Xiaomi का ही है. ज्यादा बात नहीं करूंगा इस टकले के बारे में, ज्यादा बात नहीं करूंगा. Oh my gosh, I can't, already I can't laugh. Anna Wintour looking at these dresses, stab herself with Kanchi. I cannot remember. लेकिन रचना जी, आपने अभी कितने बजे शेड्यूल किया था ये? कितने बजे स्टार्ट हुआ आपका लाइव? 10 o'clock. Yes, yes, yes. Exactly. तो मुझे लगता है, I have to check if anyone is waiting for my live, otherwise I am willing to extend it for another half an hour. Oh, thank you, nahi, please, see, I will be here for over an hour, aapka, if it goes over an hour, but, yeah. I'll check if people are waiting, no, I think I can extend it for another half an hour. Okay, okay, so, jaldi se Samantha ka bhi baja denge tab to, I'll... Haan, Samantha ka to baja nahi hai, wo plastic face ko kitna bol ke sahan karenge. Mere ghar mein itne plastic bartan nahi hai, jiske isne thobde mein apne chipkaya hai plastic ko. I also want to show you something else because you're here. Let me mal hi mal hai. Gangs of Nashepur, Shri Ganesha ji. Urfi Javed male version. I know, seriously. Urfi Javed to itna desperate hai. She also gave an interview, right? Like a week ago that uske paas. अरे कौन है यार ये Urfi Javed? कौन है? I mean, who the hell is this woman? I do not understand. I mean, why are these people given so much importance? I know. So it seems uska uske paas kuch naukri nahi hai, to she is like desperate. Yeah, this kuch to bhi plastic ke saath she wore a shirt or something and then it was just. अरे इतना चाहिए तो मेरे घर के डस्टबिन में इतना सारा प्लास्टिक पड़ा हुआ, इतने सारे पड़े हुए, मैं फ्री में देने के लिए रेडी हूँ. मैं चेयर चार्ज भी नहीं करूंगा कुछ भी. नहीं, इंडिया टुडे में फर्स्ट पेज न्यूज बन जाती है हमेशा. दीदी ये देखिए, ये दिस इज लाइक हर आउटफिट. दिस वाज ये ऐसे ही पोछे से मैंने मेरे बिल्ली के टट्टी को साफ किया है. ऐसे ही पोछे से मैंने अपने बिल्ली के टट्टी को साफ किया है आज. और बिल्कुल ये मेरे बिल्ली की टट्टी जैसी लग रही है इसकी शक्ल. नहीं एक्चुअली प्रणव कुमार जी का कमेंट देखिए, आई थिंक दिस ही इज टॉकिंग अबाउट एसआरके. आई थिंक दिस इज व्हाट इवन आई हर्ड. आई हैव टू चेक इट आउट. बट क्रिकेट स्टेडियम लॉन्च करने के लिए लॉस एंजलिस में ही इज ट्राइंग और समथिंग लाइक दैट, राइट शाहरुख खान? लॉस एंजलिस, हां. यहां पे तो उसको अलाउड ही नहीं है ना, यहां पे तो गांजा फूंक के आता है वो. Okay, so let's go to Leonara ji is saying see you in an hour. I think she's going to see like you in an young, hour. Young version of Akashvir ji. Akashvir ji, अरे Akashvir ji handsome है यार. Yeah, yeah, इसलिए ये भी handsome ही है. Okay, one second. I just wanted to show you something that happened yesterday. मतलब I think India's time today. I think. इसको ध्यान से देखिए जरा. ये जो तीसरा नंबर पे जो आदमी है ना, ये है त्रिपुर नेनी. फॉरगॉट हिज नेम. ओह दिस गाय कंप्लीट नेम त्रिपुर, जिसके कान से बाल निकले हुए हैं टोटल. इसका नाम है त्रिपुर नेनी चिट्टी बाबू. ये आदिमानव नहीं है. अगर आप लोग आदिमानव सोच रहे तो बिल्कुल नहीं है. इनके क्या है कि सर से बाल गायब है, तो
इन्होंने हेड ट्रांसप्लांट कर लिया, उसको सर से निकाल के कान में ट्रांसप्लांट कर लिया, लोग सर पे ट्रांसप्लांट करते, इन्होंने अपने कान पे ट्रांसप्लांट कर लिया बालों को। सीए गेस्ट जी, एक्चुअली हम लोग उल्टी जावेद बुलाते हैं उसको, तो इसलिए आपने सुना नहीं होगा। सॉरी यार प्रीति, बोल। हु इज द मिडिल, हु इज द सेकंड पर्सन, हु इज द सेकंड पर्सन? सीम्स टू बी एडवोकेट। इट्स जस्ट शोइंग द फर्स्ट, पहली पिक्चर से लेके थर्ड पिक्चर तक इट्स लाइक अ बिफोर आफ्टर एंड पोस्ट आफ्टर। मतलब मुझे ऐसे लग रहा है, मतलब फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज थर्ड स्टेज, दिस दिस प्लस दिस इज इक्वल टू दिस। यस कुछ और मे बी हेयर ट्रांसप्लांट कुछ साइड इफेक्ट हुआ हो तो यू नो इट जस्ट एवरीवेयर एल्स। नहीं, त्रिपुर नैनी चिट्टी बाबू जो है वो हमेशा ये हर एक कोई भी मूवी रिलेटेड, तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री रिलेटेड कोई भी इंटरव्यू होता है तो उसने हमेशा पैनल में रहते ही है। एंड ही इज अ स्ट्रॉन्ग सपोर्टर ऑफ हमारे बुलबुल बालैया जी के, स्ट्रॉन्ग सपोर्टर है हमारे मेगा स्टार चिरंजीवी के, स्ट्रॉन्ग अपोजर है वो। ओके ओके, बट आई जस्ट वॉन्टेड टू शो यू क्या हुआ था कल जिसका जिसके वजह से इसका एक्सप्रेशन ऐसा था। You better mind your tongue and not call me depressed person or pagal sen. You understand? Okay, you can get out of my studio. I'm just telling you. You can get out of my studio. You fucking, you guys called just me. Get out of my studio. Wait, coach. And I have least interest in my studio. Get out! Huh? You got out. Get out. You're being cheated. Yeah, go. I'm. You just get out of my studio. Who the hell are you telling me to get out? Get out. Get out. This is wrong. Get out. Yes, get out. Okay. Out. That is why this guy's name was trending. Vishwak Sen. Yeah. Okay. It seems it is his movie that she was trying to showcase, and he did a prank or something. But to those of you who don't know, this lady is like this supposedly very famous news anchor. Yeah. I forgot her name. उसका कोई कुछ नाम है. ये fashion भी करती रहती है. पता नहीं कौन सी बरखा. तेलुगु बरखा दत्त है ये, तेलुगु वर्षन ऑफ बरखा दत्त। प्रीति यार तुम बोलो, बिकॉज़ हम दोनों हैं तो यू विल नॉट गेट अ चांस टू टॉक। ना ना ना, आई एम गुड, आई एम जस्ट लिसनिंग टू हर बिकॉज़ आई नेवर सीन इवन अर्नब से दैट गेट आउट। इट्स लाइक ओके दिस इज ऑसम। एंड कैन यू कैन प्रीति जी आप प्लीज बोलिए, कैन यू रिपीट दिस चरचरा जी फ्रॉम द बिगिनिंग अगेन? या ऑफ कोर्स। You better mind your tongue and not call me depressed person or pagal sen. You understand? Okay, you can get out of my studio. But I'm just telling you. You can get out of my studio. You fucking, you guys called just me. Get out of my studio. Wait, coach. And I have the least interest in my studio. Out. Get out! Huh? You got out. Get out. You're being cheated. Yeah, go. You just get out of my studio. Who the hell are you telling me to get out? Get out. Get out. Yes, get out. Best expression is the uncle ji in the middle. He's like only power movie I think. It's like seeing both the side. It's like what's going on here. वैसे तो इतने बाल है कि कुछ राय दे रहा है कि नहीं मालूम नहीं है. Exactly. उनका उनका face expression बहुत ही सही है. इसलिए क्या हुआ ये? Then I think exactly what happened is Vishwak Sen came there to promote his movie, maybe. I don't know which movie was it. And यहाँ पे इसने इसको पागल सेन बोला. His name is Vishwak Sen. तो इसने इसको लगता है पागल सेन बोला है. And if you notice, this guy, जो है ना, he has certain uncanny resemblance to Junior NTR. Yeah, he looks like that. And his favorite actor also is Junior NTR. So, तो यहाँ पे कुछ लगता है कुछ हुआ है. I have to, because thanks to you that I have come to know about this. Otherwise, I just saw this guy's name trending on Twitter and I did not know what actually happened. Sorry. My God. Ganjeri Gopal Verma. The exact expression I have every day when I get up in the morning. And whenever. Rajna ji, wo wala clip chala na, wo news wala. Usko dekhe mujhe aisa kyun lagta hai? This one? हाँ, ये वाला अब बताओ
अब यहाँ तक कम से कम मुंह जुबानी फाइट हो रही है, पाकिस्तान में तो चमाट पड़ा था। पता नहीं पैनलिस्ट ने जर्नलिस्ट को मारा कि जर्नलिस्ट ने पैनलिस्ट को मारा, लेकिन चमाट पड़ा था जरूर। नहीं थोड़ा नहीं, ये लोग भी करते हैं यार मारा मारी, मुश्ता मुश्ती करते रहते हैं। मतलब अभी तो थोड़ा बहुत गर्ल एंड बॉय करके देयर इज थोड़ा बहुत, मतलब आई थिंक अदरवाइज तो मतलब अपना इंडियन पार्लियामेंट में तो पूरा फोड़ फोड़। पर आयुष हम लोग बहुत जल्दी कॉपी करने वाले हैं, ये हमारे अभी आएगा, गेट आउट, जस्ट गेट आउट, आएंगे आएंगे हम लोग भी आएंगे इस पे। आई नो। So I just wanted to, Judy was talking about this guy. So Judy announcing rupees 1 lakh cash prize to anyone who can tell what caused me to give this expression. Deadline 6 p.m. today. Arre, answer is very simple. Lose motion. when your wife see you with someone. Oh my God! जब बीवी आपको दारू पर रंगे हाथ पकड़े दारू पीते हुए, तब आपका एक्सप्रेशन कुछ ऐसा ही होता है। ये आपने आचार्य मूवी देखा है क्या? ये देखो। जी जी जूडी। ये मैं जीत गई। ये दोनों ने विमल पान मसाला, ये दोनों एक्ट्रेस से विमल पान मसाला खाकर इसके मुंह पे चुमा दिया। अरे आजकल मिडिल क्लास आदमी से एक बीवी एक गर्लफ्रेंड नहीं संभाली, ये साला दो दो लेके घूम रहा है भाई इसको रोज। लेकिन लड़कियों की क्या बुद्धि मारी गई है या मति मारी गई है? लड़की समझ लो प्रीति जी कि लोहा है और ये मैग्नेट है। टोटली अग्री यार। I cannot laugh, yeah. But okay, so I wanted to show you guys. I did not realize that. अरे कम से कम negativity से तो दूर रहोगे, हंसोगे नहीं तो। ये हमसे भी ज़्यादा मतलब desperate है। कौन है ये? चाइना में कहीं पे तो McDonald's है, it seems last year का। मुझे लग रहा है अनुष्का शेट्टी है क्या ये? शायद इसीलिए इसका वजन कम नहीं हो रहा। अनुष्का शेट्टी का तो पता नहीं, लेकिन हाँ कोई ऐसी मॉडल है जिस जो अपने टांगे चौड़ी करी, कहीं फ्री में खाना खा के भागेगी ना, इसलिए टांगे मजबूत कर रही है। क्रिएटिविटी है यार मैकडॉनल्ड्स के अंदर सच में। मतलब ग्रेट है यार मैकडॉनल्ड्स के अंदर, मतलब आपको जंक फूड के साथ जिम फ्री, जिम के साथ बर्गर। दिनेश जी वेलकम से। अगर अभी अभी यहाँ खुला है ये वाला सिस्टम तो भैया हमें नहीं पता, हमारे शहर में भी मैकडॉनल्ड है, बर्गर किंग है। उसको सेलफोन देखना है, एक्सरसाइज करना है, खाना है ठूस ठूस के, मतलब सब कुछ जिंदगी में जो भी है करना है काम। सो हम अपने कॉन्सेप्ट में खोलेंगे महाराजा थाली के साथ। हमारे प्लास्टिक क्वीन को दिखाइए रचना जी, हमारे प्लास्टिक क्वीन। प्लास्टिक क्वीन कितने सारे तो है यार। नहीं नहीं हमारी जो साउथ की सबसे बड़ी प्लास्टिक क्वीन है। ओ ओके ओके, ओ आपको जाना है, ओके ओके ओके, हां हां, लेट्स डू दैट सेक्शन। शी इज लाइक कौन सा वाला प्लास्टिक, चाइना वाला अपना वाला? ये हैदराबाद वाला प्लास्टिक है, जितना भी हैदराबाद का प्लास्टिक हम लोग डंप करते हैं ये अपने थोबड़े पे लगा लेती है सर्जरी करके। ओके ये पुरुष नहीं। Okay, I want to, okay, so let's quickly move on to Didi, Plastic Didi. Okay, so if you see, there is a new movie that is releasing in Hollywood, a Tamil movie, I don't know how to pronounce it, so any Tamil people don't throw stones at me. Kathuva Kool. No, Rachna ji, the movie's name is KRK. Movie ka naam KRK hai, bas. Chahe Telugu ho, Tamil ho, koi bhi language ho, KRK. अब जो ओरिजिनल के आर के है वो कितना फालतू है, तो ये मूवी कितना फालतू रहेगा विभाजन करो। ओरिजिनल वाला के आर के उतना ही निठल रहा है जितना राहुल गांधी पॉलिटिक्स में। इसमें प्लास्टिक कौन है, प्लास्टिक दीदी कौन है? दोनों पे दोनों। ओके आई विल शो यू बिफोर आफ्टर पिक्चर्स। अरे दो सिर्फ दोनों ही, जितनी औरतें बैठी है ना बस में सारी प्लास्टिक है।
इसका ये प्यार में थोड़ा नया ट्विस्ट नहीं है, ये मेरे बचपन से जो भी ट्विस्ट है वही है। एंड अंकल जी को प्यार होता है ये दोनों आंटी के साथ, एंड क्या क्या होगा बाद में ये है। मास्टर में तो खूंखार दिख रहा था भी ज्यादा मास्टर में। अच्छा अभी ये न्यू ट्रेंड है, 1:2 है, 1:2। थैंक यू, बाय वन गेट वन फ्री। ए चिरंजीवी के पास तो यार एक जमाने में बाय वन गेट फोर फ्री उस टाइप का भी थे मूवी सम, हमारे बचपन में इतना कंफ्यूजन होता था प्रीति मालूम है। ऐसा तो हमारे यहाँ भी है, ऐसा थोड़ी है, शिल्पा दीदी है ना 1:2। सो केआरके मूवी का ओके जस्ट वांट टू शो यू द पोस्टर। तो जैसे जो एकता दीदी के जो भी मूवीज में हर कोई सीन में आ जाता है ना इंडियन सीरियल में, ऐसे ही तरह सब जो भी है कास्ट मेंबर्स ऑफ द मूवी शुड बी इन वन स्क्रीन, दैट इज द क्राइटेरिया। पूरे गांव वालों को उठा के लाया है क्या? ठीक है। एंड ये अंकल तो अभी मतलब ये दादाजी तो अभी पता नहीं कितने साल के हैं, बट ये दोनों आंटी 50-52 के होंगे। एग्जैक्टली, ए वन इज मुस्लिम एंड वन इज हिंदू, हां दैट्स व्हाट दे से। ओके, आपको तेलुगु का टाइटल बोल देता बता देता हूं। कनमणि रैम्बो खतीजा, दैट इज द टाइटल इन तेलुगु। जो नयनतारा है ये शी इज प्लेइंग द रोल ऑफ कनमणि। ये बीच का जो ये विजय सेतुपति है वो रैम्बो का रोल प्ले कर रहा है, और वो जो राइट कॉर्नर में वो प्लास्टिक जो खड़ी हुई है वहां पर ब्रेकअप हुआ है राइट। अरे इसमें कोई हिंदी सिनेमा का कोई नहीं है ना इस फिल्म में? हम लोग सोच रहे हैं कि ये प्लास्टिक दीदी है उसका थोड़ा बहुत देख लेते हैं। टिप टिप बरसा पानी मधुमक्खी, ये मधुमक्खी ने मतलब मधुमक्खी काटा नहीं, ये पूरा मधुमक्खी का छत्ता ही इसके होंठ पे लटका के रखा था बहुत सालों के लिए, इतना फूल गया इसके लिए इसका मतलब क्या आई वाला सीन है जिसमें विक्रम क्या करता है उस आदमी को शहर से नहला करके मधुमक्खी छुड़वा देता है। हाँ इसके होठों के साथ कुछ ऐसे ही हुआ है। लेकिन आप जितना इसके मुंह पे प्लास्टिक देख रहे हो ना, बिफोर आफ्टर वाला अगर आपको कोई भी चेहरा देखना है तो इसका चेहरा देख लो, बिफोर वाला और आफ्टर वाला, मतलब जमीन आसमान का फर्क है। ये देखो यहाँ पे लेफ्ट में तो एटलीस्ट थोड़ी बेटर लग रही है, लेकिन इससे भी पहले ये भी जो लेफ्ट वाला पेज है इसमें भी बहुत सारा प्लास्टिक अप्लाई किया गया है। एमबीए इंजीनियरिंग एमबीए में जाके देखो ना, बीबीए में ऐसी ये लेफ्ट वाली साइड में ऐसी लड़कियां दिखती हैं। शिवांश कुमार जी बोल रहे हैं कि आमिर खान है इस मूवी में। आमिर खान किधर से टपक गया? पोस्टर आमिर खान पहले हिंदी बोलना सीख ले पहले। टेकी एक्चुअली क्या हो रहा ना, आई एम ऑब्जर्विंग द थिंग टेकी, द थिंग इज दे आर अपडेटिंग द लाइक्स एंड द व्यूज वेरी स्लोली, वी आर ट्राइंग टू फिगर आउट व्हाई दे आर डूइंग दैट यूट्यूब, एंड दे आर लाइक ओ वी जस्ट डोंट वांट टू गिवन अ फ्रॉड और समथिंग लाइक व्हाटएवर। वी जस्ट ब्लॉक फ्यू पीपल सो वी नो द लाइक्स वेरी वेल। अरे वो छोड़ो लाइक्स और व्यूज का छोड़ो, इसके चेहरे पे प्लास्टिक आ गया ये देखो पहले। So, ये तो मालूम होगा आपको, इट्स वेरी वेरी पॉपुलर मीम। ये दीदी वाज गायब फॉर 6 months एंड आफ्टर दैट शी केम आउट लाइक दिस एंड पीपल वर लाइक यार इज दिस द सेम दीदी दैट वी रिमेंबर। सो लेफ्ट साइड में देखिए और राइट साइड में देखिए। या लेफ्ट साइड इज द ओरिजिनल फोटोग्राफ। पीपल वर सो कंफ्यूज्ड, इज दिस द सेम समंता और कोई और लड़की है? ऐसा लगता है क्लोन डाल करके दूसरा डीएनए जन्म करवा दिया। This was the original. तो आजकल लड़कियां भी सिक्स पैक होने लगी, लड़के लड़कियों में फर्क नहीं समझ में आता है। हर्ष हाउ आर यू सर, लॉन्ग टाइम। अरे आजकल की लड़कियां जिम ट्रेनर भी बन जाती हैं। सो दिस वाज द ओरिजिनल। बनने में क्या प्रॉब्लम है? लेकिन ये क्या है, मतलब थोबड़े पे इतना सारा प्लास्टिक, मतलब इमेजिन करो 10-15 बकेट को मेल्ट फर्नेस में डाल के मेल्ट करके थोबड़े पे चिपकाना, मतलब क्या है यार ये? भाई हमारे घर के बाजू में पैडल बनता है साइकिल का, वो भी प्लास्टिक जला जला के, सोच लो।
वो सीन देख लो, ये सीन देख लो, बीन बजाने की नौबत आ गई। सो इफ यू गाइस लुक कमल हैज लुक एट द जमीन आसमान का डिफरेंस, गौर से देखिए इन तस्वीरों को। कमल हसन की बेटी की तो बिग डिफरेंस है, बिग। So Samantha is the name of the girl that we are roasting right now. The lady in the at the bottom of the screen, Judy, told you. So Samantha doesn't look like anything that she looked 10 years ago. So that's what we are trying to figure out. Ki didi kitne kitne madhubakiyon se ka. This is the Uantava song that went viral last year. Possibly the most vulgar song that exactly. I watched last year. Agree. Exactly. I don't know, last year or this year? Last year. This year. Totally agree. Yeah. Okay. और इनका कुछ भैया गाना रखे तुम्हें मिला क्या? नहीं नहीं वही साड़ी वड़ी पहनते हैं, वो भी साड़ी तो पंजाबी से पहनते हैं। मेरे काम वाले भाई भी इससे अच्छा साड़ी पहन लेते हैं, मेरे घर में जो काम करते हैं वो भी अच्छा साड़ी पहन लेते हैं। काम वाले भाई छोड़ो, सरकारी सरकारी जगहों पे जो औरतें काम करती है ना, खलासी वाला, सफाई वाली, वो इससे बढ़िया साड़ी है। ये देखो जानबूझ के, मतलब ये देखो, आप देखो अभी। So this is the latest and the greatest of Samantha, the latest picture. उर्फी जावेद स्कूल ऑफ फैशन। Oh, Seema ji, hold on. I was just about to pull up that picture because I was just so surprised when I saw this. And niche pe likha tha Disha Patani. I was like, are you serious? And then I had to go to her. Yeah, she recently did a lot of different job. Yeah. Her face is so different now. Exactly. Yeah, kahan pe dikhai nahi de. Ek second. This girl recently came in some function, na? Yep. I was like, is this the same girl? Like, matlab, I was just so confused. No. She had an accident. Car ne aake ya gaadi ne aake seedha muh pe hi maar diya. South ke filmon mein bhi kaam kar chuki hai. Disha Patani. Oh wow. Kaam kar chuki hai, matlab wahi hai, chota mota item song mila hoga aur kya? Nahi, male lead. Male lead. Yes. Male. Yami Gautam. Male lead. Yeah. Haan. M-A-L-E, male lead. Main lead. Jungle girl look. जब कियारा अडवाणी जैसे लोग कर सकते हैं, जिसको एक्टिंग का ये भी नहीं मालूम। धोनी जैसी फिल्म, धोनी की आई है सुशांत की वजह से चली, और बीचो उधर साइड वालों की वजह से, इन दोनों का क्या रोल था? उनको एक्टिंग ही नहीं आता। सो दीदी का अप्रैल 28 को बर्थडे था, and you should have seen Twitter that day, it just exploded, man. I mean, I was like, kitna chada denge yaar isko. Iske sar ke upar actually wo jo plastic ka kachre ka dibba rehta hai na, wo dalna chahiye iske sar ke upar. Plastic belongs to only there, only dustbin. Mere ghar mein kafi sare plastic jama hai, soch raha hu in log ko gift kar do. Kar do bhai, kar do, wo usko melt karke aur chipkayenge chehre ke upar. But the problem जब करिश्मा कपूर आई थी तो ऐसे लग रहा था कि रणबीर कपूर ही कुछ बाल और ये करके आ गया एक्टिंग करने के लिए। मैं फ्रांकली मैंने पहली बार करिश्मा कपूर को देखा तो मुझे ऐसा लगा रणबीर कपूर ने ड्रेस चेंज किया करके आ गया। भाई इससे अच्छी तो वो है चिंकी मिंकी जो है जो थी कपिल के शो में, मेरा तो हो गया इसका पता नहीं। दीदी के कपड़े अच्छे नहीं लगते। ये साड़ी का तो आजकल बहुत ही अच्छा फैशन है कि आपका वो टमी एरिया पूरा खुला रहना चाहिए और ऊपर तो इट्स लाइक अ ड्रेस, वो बंद रह ही नहीं सकता चीज। Yeah, I know, exactly. Nee, this Didi ke saath, you know what my problem is, Preeti? I just absolutely hate her because this is the kind of bullshit that she does on Twitter and social media and in movies. Okay, just because she's just so liberal. Ye Samantha ka hai kya? Ye Samantha ka hai? Samantha ya Nayantara, somebody hai. Nayantara. This is Nayantara. Thoda zoom karo to pata chalega ki Nayantara hai ki Samantha hai. और कितना जूम करना है
तो वोटर तो ज़ूम ही कर दो और क्या है नो बट दिस गर्ल्स एक्चुअली डू दिस काइंड ऑफ टट्टी ऑन मूवीज बैक करना थोड़ा बाइक वाला सीन से था हां बाइक वाला सीन हां या अब ये देखो अब ये आरटीओ वालों को भेजता हूं मैं ट्रिपल सवारी लेके घूम रहे हैं लोग आई नो बेसिकली द डायरेक्टर ऑफ दिस मूवी इज Nayanthara's going to be husband, future husband it is. Oh, Nayanthara's husband? Huh. Yeah, husband. Pata nahi current hai, future hai, past hai, pata nahi. But she has had multiple relationships like with Prabhu Deva, she was in living yeah. for more than 5 years. Then with Simbu, Simbu ke saath toh usne matlab pura Simba hi bana diya usne. Arre, ye photo dekhne ke baad na, wo pichla wala hai. एक तरफ है घर वाली एक तरफ है बाहर वाली आई नो कितने सारे मूवीज आएंगे यार ऐसे वाले चोर लोग सो द पॉइंट इज दीस गर्ल्स डू ऑल काइंड्स ऑफ टट्टी हियर लाइक दिस एंड देन व्हाट दे डू इज ऑन सोशल मीडिया दे विल गेट ऑन टू सोशल मीडिया एंड डू दिस यार ओके सो अप्रैल 28th को भाई साहब यू शुड हैव सीन द काइंड ऑफ ड्रामा सो दीदी हैज गॉन टू meet some people didi is donating something didi is at the orphanage didi is like pura inka jo bhi hai they have made wo photo camera ke samne hi hai sab kuch wo camera ke samne hi sab pose rehta hai exactly the point aaj mere bhai ki shaadi hai aaj mere bhai ki shaadi ye wala photo dekho One second, I wanted to see Kareena Kapoor Khan. What is that, Sachin? What is that movie? Yaar, Prem Khaidi. One second, I wanted to show you that. Prem Khaidi. Abba, abba, abba. मुझे तो मतलब हरीश और वो दोनों एक ही लग रहे थे मुझे. अभी जब मैंने आपको लिया भेजा है. दूसरा वाला वो देखो कपूर के... करिश्मा कपूर को देखो नहीं नहीं इस प्रेम खैदी का प्रेम खैदी टाइप करो आप प्रेम खैदी टाइप करो हां वो दोनों आपको चड्डी बनियान में दिखेंगे दोनों हरीश और ये तो इट वाज ऑलमोस्ट लाइक रणधीर कपूर ने अपनी मूछें मुंडवा के चड्डी बनियान पहन के आ गया ऐसे लग रहा था मुझे Oh my God, I can't laugh. So yeah, so this is the kind of Google पर search करो अलीशा पानवर. अलीशा पानवर. अब जरा उसको देखो और ये प्लास्टिक दीदियों को देखो क्या फर्क है. अलीशा पानवर. 1.6 million colors TV. Oh wow. हो रही है. टीवी वाली है अब जरा इसके गोरेपन को देखो और दीदी के गोरेपन को देखो जो अभी थोड़े वाली जितनी भी ये असल में गोरी है क्या लगता तो है इन्होंने कोई प्लास्टिक नहीं लगाया अपने चेहरे के ऊपर कोई सर्जरी वर्जरी यार वो सब कुछ छोड़ो आयुष का फेवरेट है सो जस्ट देख लो बस ओके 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 अच्छा ऐसे बोल रहा है कि तुम्हारी फेवरेट है फेवरेट नहीं है भाई ये जो दीदी लोगों का अभी रोस्टिंग किया ना तभी याद आया मैंने कहा चिपका देता हूँ ओके नहीं है तुम्हारे दिलरुबा तो नहीं है दिलरुबा जान का टुकड़ा और पता नहीं क्या क्या कुछ भी शर्माओ मत यार ओके सो हियर यस समांता का समांता का भी अनुष्का दीदी अनुष्का शर्मा दीदी की तरह शी इज नॉट एबल टू स्माइल टू मच और टॉक टू मच बिकॉज़ उसके होंठ थोड़ा ज्यादा ही सिला दिए हैं जूडी जी का कमेंट देखो जूडी जी का कमेंट देखो नहीं नहीं ये वाला नहीं इसका स्माइल इसका स्माइल देखना और क्या बोले यार कॉल सेंटर वाली वो का स्माइल देखना हां ये वाला ओह माय गॉड वन मनुष्य
इसके इनके पीछे जो बिल्कुल खड़ी है वो मतलब करिश्मा कपूर के आईब्रोज और त्रिपुर नैनी चिट्टी बाबू के ईयर ब्रोज अरे करिश्मा कपूर का आईब्रो छोड़ो, आमिर खान का आईब्रो देखो उससे ज्यादा मैच कर रहा है। ओ पता नहीं यार, लाफ यार आई नो एग्जैक्टली। रोलर चलवा दे, जैसे पीछों पे घास काटने के लिए रोलर चलता है वैसे ही अपने आईब्रोज पे भी रोलर चलवा दे। ओ एग्जैक्टली, ये देखो करिश्मा और करीना का फोटो ऐसे लग रहा है जैसे दोनों अभी अभी नाक के अंदर घुसाड़ के आए कुछ। अनुज जी बिल्कुल सर, बॉयकॉट बॉलीवुड, इट्स द ओनली वे टू गो। ओके सो जस्ट वांटेड टू शो कि कितना कुछ ट्रेंड हो गया है अंकल और आंटीज दोनों, सपोजिटली उसके बर्थडे के दिन पे रिलीज हुआ है ये। एंड इफ यू सी देयर इज समांता का, आई जस्ट वांटेड टू शो यू समथिंग, यस्टरडे शी रिलीजेस अ वीडियो ऑन supposedly people were trying to surprise her for her birthday or something like that. Itna scripted surprise jindagi mein kabhi nahi dekha bhai. So this and then suddenly he says and happy birthday and everybody and iska then everybody in the unit is screaming and she's like so happy about this. So if you see, she has the most curated Instagram, if you observe. Everything is perfect, tip-top shape, 24 million followers. Okay, everything. She is, again, selling peanut butter. She is selling this one, Nestle Munch, it seems. Ye dekhiye kya karte hai? Backwaters of Kerala mein. Canadian Kumar ke saath kurkure bech rahi hai. Exactly. Wo bhi dekh liya, right? Wo... So everything, Didi doesn't eat anything that she's selling because she's extremely conscious about her figure and everything. But she's selling all these things to kids where the first ingredient is sugar. इसको तो publicly बाहर लेके चप्पल से अरे ये भी बहुत बड़ी ड्रग एडिक्ट है, ये बहुत बड़ी ड्रग एडिक्ट है। तो many people ना यार, करिश्मा कपूर sell मैगी, वो खाती है, उनके बच्चे खाते हैं। धोनी सेल्स वो कौन सा दूसरा नूडल आता है, एक मैगी का, एक और सेम वर्जन ऑफ सम अदर यिप्पी। हां क्या उनके बच्चे खाते हैं? नहीं, बट दे सेल पॉइजन टू यू। उनके बच्चे तो डायरेक्ट मतलब कोकेन के नूडल से खाते हैं डायरेक्ट। सो अगेन मेरे को डर लग रहा है कि ये मूवी में ये स्क्रीनशॉट देख के पब्लिक पागल हो जाए, बोल रहे हैं कि बोलेंगे कि कितने संस्कारी है साउथ इंडियन लोग ये वो। अरे मेरा एक फ्रेंड है तेलंगाना में रहता है, उसका सरनेम रेड्डी है। अरे भाई साहब आरआरआर देख के पागल हुआ पड़ा है, नाचे जा रहा उस गाने पे। यार आई वेंट टू अ वेडिंग वेयर दैट वाज द हाईलाइट सॉन्ग यार, मतलब क्या बोले। तो दिस इज the kind of sanskari log these girls are, if you can see this multiple affairs, multiple posts, nakar hai posting all kinds of leaked photographs and videos on the internet, suddenly unke hi leak ho jata hai, matlab pata nahi kaise. But Ayush, thank you for the reminder. Yesterday was a great digital protest day, and today is Vijay Chitra's. Exactly, Preeti Mistry ji, exactly. Yes, we have to, there's no other choice. And we have to make sure we are also calling out people from Tollywood and Collywood and all these places. The formula is the same. Okay, ye dono didi ko adhe kapde mein nachana, that is the only formula. Theek hai? And public ko pagal banao bas. Nahin, director ko kya inke dono ke taange dekhni hoti jo adhe adhe kapde pehen ke nachwata hai? Exactly, wahi hai, aur kya? अरे दीदियों की वजह से आजकल की फीमेल रिपोर्टर बिगड़ गई हैं, टांगे दिखा रही हैं न्यूज में। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, इसके पीछे मतलब इतने सारे पब्लिक कैसे पागल हो गए वो मेरे को स्क्रिप्ट में थोड़ा गड़बड़ लग रहा है। ही इज सपोज्ड टू बी अ गुड एक्टर, आई डोंट नो, I don't know. I've never seen him ever in my life. ये अभी तापसी पन्नू के साथ उतरा था, आई फाइंड हिम वेरी एवरेज। Oh.
I find him to be a very average actor, frankly speaking. बहुत ही average actor है. ये विजय सेतुपति. हाँ विजय सेतुपति. नहीं outsider है. हाँ outsider है. Okay okay. ये सेतुपति अभी तापसी पन्नू के साथ Annabelle कौन सा था फिल्म उसी में था ये. तापसी. राजा महाराजा वाला. Annabelle. हाँ Annabelle सेतुपति. हाँ तो हॉरर को शक्ल भी हॉरर वाला लिया है ना हीरोइन के रूप में. हाँ वो तो वही बोल रहा था कि क्या तापसी पन्नू उसमें वलाद का रोल प्ले कर रही है मतलब मेकअप की जरूरत पता नहीं, भाई मैंने तो देखा नहीं. भाई करिश्मा कपूर से ही करवा लेता हॉरर. ये तो हॉरर मूवी लग रहा है. ये मतलब कॉलीवुड में भी है क्या? ओह माय गॉड कहाँ कहाँ जाएगी दीदी. ओहो इसका तो पहले मुझे तो आश्चर्य हो रहा है कि मिताली राज का ये बायोपिक करेगी जिसको जिस औरत को डंबल नहीं उठाया जाता वो बल्ला उठा के छक्के मारेगी लंबे लंबे. मिताली राज. ओ वाओ कौन कर रही है कौन कर रहे हैं इसका बायोपिक? ये तापसी. हाँ एक देशभक्त का रोल एक देशद्रोही से करवा रहे हो. ये तो कोई नई बात तो नहीं है ना आयुष. ऐसे तो बहुत सारे जो विमल बेचते हैं उन्होंने भी बहुत सारे ऐसे देश के वो बेचे हैं मूवीज टॉपिक्स पे. बट बेच तो वो विमल ही रहे ना. ऐसे तो बहुत लोग हैं वो बड़े बड़े पुलिस वाले बन के भी लेकिन बेचते तो कोक है ना. जहर तुमको वहां बेचते हैं हीरो. लेकिन ये तो सबसे ज्यादा फुटेज खाने पहुंच जाती है गलत लोगों के साथ खड़ी रहती है. Exactly. नहीं एक्चुअली आजकल आ रहा है वो ट्रेंड लेना रजी वापस आ रहा है बिकॉज दे आर ट्राइंग टू शो हाउ नेशनलिस्ट दे आर एंड एवरीथिंग. इफ यू फॉलो दैट ऑल द हीरोइंस आल्सो व्हेनेवर दे आर कमिंग ऑन रेड कार्पेट एंड एवरीथिंग वो कुछ ट्राई कर रहे हैं साड़ी पहनने के लिए एंड शोइंग दैट दे आर सो संस्कारी एंड नेशनलिस्ट एंड ऑल दैट. तो कुछ गेम खेल रहे हैं वो भी लोग. बट संस्कारी में तो आप सबसे बड़ी तो कंगना रनौत तो देख लीजिए कितने संस्कारी बातें करती हैं वो कि हमारे देश का कल्चर और ये कल्चर और वो कल्चर जितना उन्होंने घीसा पीटा है एक साल में अभी उस वक्त लॉकर में क्या कर रही हैं जिनके पास कार है ना उनके पास संस्कार भी नहीं है. So this is the kind of stuff Anuji that mere hisab se ye jo iska jo abhi former husband hai yeah he is going to get married soon again. Oh wow. And it seems his next wife is going to be Rashi Khanna. Yo, who is Rashi Khanna? Rashi Khanna friend of Vani Kapoor. Oh shit. Okay. राशि खन्ना फिर भी ठीक है इसकी सहेली वाणी कपूर तो भाई खत्म है. वो तो मुझे लगता है शिल्पा शेट्टी का योगा वाला कैसेट देखती है वो भी वैसे ही है लीन टाइप की. ओह भाई दे डू दिस काइंड ऑफ वर्क जस्ट वरीड अ लिटिल बिट. ओके बट इंडियन तेलुगु एंड तमिल ला वाओ ओके okay interesting. So but I just wanted to play that video where is that video samanta udin jo cream ka ad bech rahi thi usse usi tarah hai ye bhi seedhe south mein bhag jao. So sanskari natak karne wali didi just want to show you her actual talent. अरिजीत सिंह कॉपीराइट क्लेम आ गया आपको. कॉपीराइट क्लेम आ गया इतना लंबा. अरे अरिजीत सिंह आ दिया वही समझिए.
No, but the problem is so all kinds of these kind of things they'll do. Okay, theek hai, popularity ke liye, movies ke liye, and then they'll do all kinds of ads and everything. They last matlab 5-10 saal rehke pura tatti karke nikal jao. This selfish losers. That is the problem with all these ladies here. So yeah. And this count is okay. This is what is so past 10 years was pretty much ruled by these losers. Comment section mein Samantha ke bahut fans dikh rahe hain mujhe. Anuj Singh bol ke koi hai. Samantha is looking beautiful at him. Nahi, Anuj Singh aur me thoda apna chalta rehta hai. Don't worry. He's I'm trying to convince him and he's thoda rahenge. It's okay. थोड़ा मेकअप निकाल के देखो भाई, थोड़ा ये डिस्टेंपर, ये मतलब व्हाइट वॉश का डिस्टेंपर लगा के कोई भी दिख सकता है। आई नो, मेरे घर में पुट्टी लगा है, पेंट से पहले पुट्टी लगवाते हैं लोग, वो लगा के देख ले। ये बिल्कुल, ये तो राइट साइड में तमन्ना तो पुट्टी के साथ क्या पता नहीं क्या क्या लगाया है। नहीं, इसी लिस्ट में अगर एक और नाम जोड़ना चाहो तो जोड़ सकते हो, बड़ी नीति चोपड़ा का। Parineeti Chopra? She's so sorry for her, yaar. She is under the this thing. Wo Didi ka shadow mein, and she bechari, she nepo sister hai, and pata nahi kuch hai ki nahi talent. 35.7 million. I'm not feeling so sorry for her anymore. Ek zamane mein hum log ek class ke ladke the. 35.9 प्रीति को भी बोलने दो यार, तुम लोग एक बार रुको जरा, सब्र करो। नहीं नहीं, तो के परिणीति है, इमोशंस जाग जाते हैं। ओह, तेरे को पसंद है? I don't like any of these. Oh, emotions मतलब wrong वाले emotions, okay. अपना tablet खलक रहा है दिल। देखते हैं। I don't like her attitude, उसके चेहरे से दिखता है how arrogant an attitude she has. बड़ी बदकिस्मती के साथ कहना पड़ रहा है कि SSR ऐसी है, महिला के साथ भी फिल्म कर चुके। Everybody selling derma something. Drum roll, buy one get one free, backed by science. I mean, is he still getting advertisements and movies? I mean, Swag, इसका एक मूवी हिट नहीं हुआ यार। I mean, just imagine what kind of a mafia this Bollywood is. It's completely a mafia industry. यहाँ पे कुछ talent वालेंट से कुछ लेना देना नहीं है। I mean, गाना तो गाती है। इसका एक मूवी नहीं चला है। This, मैं वही बोल रहा हूँ। एक मूवी नहीं चला है इसका। एक मूवी, single movie is not. एक मूवी चला। Yet this एक चला भी है तो everything. And then she is headlining on magazines. मतलब कैसे भाई? अरे ये पूरा माफिया है. It's all a mafia. That is what it is. Bollywood is nothing but a mafia. यहाँ पे talent से कोई मतलब नहीं है. आपके success से failure है इससे मतलब नहीं है. आप mafia का हिस्सा हो तो आपको roles मिलते रहेंगे. आपको काम मिलता रहेगा. आपके पैसे, आपके account में पैसे गिरते रहेंगे. They belong to this ecosystem of पता नहीं ये ecosystem these people have created in the past 70 years and that is what it is. यहाँ पे success failure से कोई relation नहीं है। Exactly. एक खाली फिल्म अगर इसका हिट हुआ है ना तो SSR का जो था शुद्ध देसी रोमांस, बस बाकी सब तो फिसड्डी निकला इसका। And कुमार का वो जो है करण जौहर जो है वो सबसे बड़ा, वो जौहर ये एजेंट है इस माफिया का, मैनेजर है वो, ही इज द मैनेजर ऑफ दिस माफिया, यू नो, हर जगह मनी लॉन्ड्रिंग का मुझे लगता है। हाँ, मतलब ये क्या करता है, मुझे फाइनेंस वगैरह ये सब मैनेज करता है,
इवेंट वगैरह यही मैनेज करता है वो, और ये जो करीना कपूर है ना वो भी एक है, ये सभी मैनेज करने मतलब इवेंट मैनेजर है ये लोग। आई टोटली अग्री, इवेंट मैनेजर सीमा गौतम जी नहीं, क्योंकि आप अगर कोई भी अभी लास्ट फ्यू इयर्स में जितने भी आप रिसेंट एड देखो, इनके गिने चुनी पब्लिक है जिनको सारे एड्स मिल रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं कि बॉलीवुड में बहुत हीरो बहुत हीरोइंस हैं, लेकिन वही गिने चुने फेसेस हैं और उन्हें ही कैसे सारे एड्स मिल जाते हैं, इनका डेफिनेटली अंदर पावर चलता है, ये तो नो डाउट अबाउट इट। ये देखिए गॉड आई मिस द ओशन, इट हैज ओनली बीन वन मंथ इट सीन्स, वेकेशंस से वेकेशन में वेकेशन लेते हैं पब्लिक लोग, इंटरकॉन्टिनेंटल मालदीव्स, इवन इवन दिस इज प्री प्लान्ड रचना जी, इवन दिस इज प्री प्लान्ड, ऑल देयर वेकेशंस एंड एवरीथिंग दे आर स्पॉन्सर्ड, दे आर एवरीथिंग इज स्पॉन्सर्ड बाय द माफिया, ये पूरा इकोसिस्टम है ये पूरा, एंड दिस इवन ये जो पिक्चर्स ये जो डालते हैं ना ये भी पार्ट ऑफ द इकोसिस्टम है, ये ऐसे नहीं कि ये कहीं पे चले गए अपने खुद के पैसे पर वेकेशन को और उन्होंने ऐसे पोस्टर्स डाल दिया, नहीं ये भी प्री प्लान्ड होता है, एवरीथिंग इज प्री प्लान्ड इन दिस बॉलीवुड इंडस्ट्री विच इज नथिंग बट एंटी इंडियन एंटी हिंदू इकोसिस्टम, दैट इज व्हाट इट इज, इट इज कंप्लीटली स्पॉन्सर्ड बाय दाऊद इब्राहिम एंड पाकिस्तान ISI एंड आपने पॉलिटिशियंस ही ले लो पूरा ब्लूटियंस मीडिया, ये जितना भी लेफ्टिस्ट पॉलिटिशियंस है और मीडिया है ये सभी इनके स्पॉन्सर्स है, इनके एजेंट्स है। सीए गेस्ट जी सॉरी आपके लिए थोड़ा भयानक सा ट्रीट एक मिला, अनुष्का शेट्टी इज योर फेवरेट, तो आई जस्ट वांटेड टू शो यू कि वो भी मतलब कुछ इतना कुछ ज्यादा, अरे अरे अनुष्का शेट्टी केम इनटू द लाइमलाइट ओनली बिकॉज ऑफ कामार्जुना, इनिशियली कामार्जुना यूज्ड हर फॉर ऑल एक्टिविटीज, ही यूज्ड टू शी यूज्ड टू बी द गो टू सर्विस, मतलब इसको कोई भी problem create hua uske business mein, he used to send her to politicians and many other people and that is exactly the role of these people is, they are basically escort service. जिसके father साहब Indian Air Force में हो उसकी बेटी देखो क्या कर रही है, sunburned, किसके father Air Force में, किसके किसके परिणीति चोपड़ा के, अरे नहीं अनुष्का शेट्टी की बात कर रहा हूँ, अनुष्का शेट्टी के फादर एयरफोर्स में है, अरे वाह, हाँ ऐसे तो किसी के पापा एक्स मिलिट्री में भी वो उसमें भी डॉक्टर थे, बिल्कुल बिल्कुल वो भी देखा, रिया चक्रवर्ती का एग्जांपल देख लो, बात कर रही हूँ, ऐसे बहुत सारे एक्स एंड वाई हैं, अभी आप वो टेनिस प्लेयर की बिटिया देख लीजिए, छोटी सिगरेट पतली सिगरेट करती फिरती है, ये बताओ किस एंगल से, मुझे साइना नेहवाल लग रही थी बायोपिक में, इसको ले लिया डफोर को एवरीथिंग, एंड यहाँ पे देखो कॉपर चिमनी यूके का स्पॉन्सर्ड डिनर है वो भी, मतलब सब कुछ जो भी चड्डी भी शायद स्पॉन्सर्ड है शायद, मतलब कुछ खुद के, ये जो यूके वाला जो खाना इन लोगों दिखा रहे खाते भी होंगे, आई नो बट नहीं दिखाया ना लास्ट में प्लेट जो एम्प्टी है, यार इससे अच्छा तो हम ही लोग हैं कम से कम खिचड़ी दाल चावल इसका फोटो शेयर कर देते, आई नो यार हमारा तो इंस्टाग्राम वर्दी रहता नहीं है खाना, बट आई एम जस्ट सरप्राइज यार कि 35.7 मिलियन फॉलोअर्स कैसे हो गए भाई, उसमें से अरे स्कूल कॉलेज में चौड़े होके बोलते होंगे, स्कूल कॉलेज में लड़के कब चौड़े होके बोलते हैं, इट्स ऑल फेक दे आर ऑल बॉट अप फॉलोअर्स, अरे स्कूल कॉलेज में चौड़े होके लड़के से बोलते होंगे गाइस शी इज माय क्रश, छी छी ये दीदी भी 40 की होगी शायद, या 20 और बढ़ा दो 60 हो जाए, एग्जैक्टली नहीं प्रॉब्लम इज यार पढ़े लिखे लोग भी मतलब फॉलो करते रहते हैं, अभी भी बॉलीवुड के पीछे पड़े हुए हैं, अरिजीत सिंह का कॉन्सर्ट तो MBA की हुई है, इवन वो शिल्पा शेट्टी की सिस्टर का भी तो यही हालत है, कहाँ से क्या पैसा मिलता है, कितना फेम है उनका भगवान जानते, बिग बॉस में पता नहीं कैसे मुंह उठा के पहुंच गई, किसी में तो इससे प्रूव होता है कि बॉलीवुड सक्सेस फेलियर से कोई मतलब नहीं है, इट्स कम्प्लीटली अ माफिया, इट्स एन इकोसिस्टम, ये टोटली आपका मूवी फ्लॉप हो हिट हो वो तो मतलब इट्स ऑल पार्ट ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग बिजनेस, मनी लॉन्ड्रिंग ड्रग्स यही इनका बिजनेस है,
मूवीज अगर हम कोई भी इनकी मूवी देख रहे हैं तो हम इनके इकोसिस्टम में पैसे डाल रहे हैं, सिंपल एज दैट. एग्जैक्टली एग्जैक्टली. आ गई सलमान खान की सिफारिशी रिकमेंडेशन. सो इसका 7.27 करोड़ सेट्स वर्थ हैव बीन सीज्ड. तो तुरंत क्या होता है मालूम है आयुष? सलमान की घोड़ी. सलमान की घोड़ी या भट्ट की घोड़ी? सूर्य भट्ट ने इसको पहले लॉन्च किया था ना. सो फरीदून तुरंत आ जाता है रेस्क्यू करने के लिए. Being Salman Khan is interacting with kids of Asri Jacqueline's Yola Foundation anniversary with multiple activities for underprivileged क्या? children. Asri Jacqueline? तो ये कौन है? नकली है क्या? कैसे कैसा ना सब लगते हैं सब. इतना मतलब underprivileged children के लिए. अरे लोगों को चूना लगाना इसको ही बोलते हैं ये सब. बकवास मतलब दिस इज ऑल ऑल पब्लिक को बना फ्रॉड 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 नथिंग एल्स फ्रॉड. लुक एट शेरू ऑन द बैक. शेरू डार्लिंग. शेरू लव सलमान. अभी दो तीन दिन पहले वो आराम से भाई 3 crores a month. कितना करोड़ अ मंथ? 3. नहीं बन जाओ यार बॉडी कार्ड. धनंजय जी आ गए. ये सब मिलके पागल बना रहे हैं हम. ये सलमान के साथ शेरू रहता है, शाहरुख के साथ केजू रहता है. भाई क्या चल रहा है ये? रोमांस तुम लोग का मर्दानगी में निकल जाएगा क्या? ओ यार समझ रहे हो, समझ रहे हो उस टाइप वाला प्यार है. तो ठीक है ये दीदी का थोड़ा रखते हैं अभी टॉपिक. जस्ट वांटेड टू सी एक सेकंड और एक्चुअली लिटिल बिट है टू शो यू अबाउट द टॉपिक. ए इन पिक्चरों में इतना दबंग अबंग का ऐसे खतरनाक ऐसे ऑफिसर बन के दिखाते हैं ये लोग कि 10 को मार देंगे 6 को गिरा देंगे. ये अपने पीछे रियल में शेरू लेके घूमते हैं ऐसा है. कितने डरपोक है. एग्जैक्टली. अरे रियल में इन लोग की पैंट गीली हो जाती होगी. वही मैं बोल रही हूँ. ऐसे तो पिक्चरों में दिखाएंगे कि ये दबंग है साथ में शेरू के लिए घूमते रहते हैं. इनसे ज्यादा तो दबंग शेरू है फिर. अरे प्रीति प्रीति जी गलती से आप इनके घर पे सुतली बम फोड़ दो तो इन्हें लगेगा पाकिस्तान से बमबारी फाड़ दी. नहीं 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 पाकिस्तान से बमबारी नहीं आती है. बमबारी तो इंडिया से आती है इनके घर में. पाकिस्तान से तो मिठाइयाँ आती है. मैं तो कहता हूँ भारत सरकार इन लोगों को पाकिस्तान इंपोर्ट कर दे तीनों खान्स को. और टर्की को आमिर खान को टर्की. और ये कहे बेटा घबराना नहीं है तुमने. That's what I was thinking, Judy. Oh my gosh, that was the first thing I was thinking when I saw that video. But sweet, innocent Nayanthara. Okay, she's like 40 years old or some shit like that. But Didi, 20 years se, she's solid, running solid. केरला से आके टॉलीवुड में थोड़ा टट्टी की अभी कॉलीवुड चली गई है करने के लिए. बट शी इज नंबर वन. सो समांथा इसके साथ बहुत कुछ सीखती रहती है. सो दे आर क्या सीखती है कि छोटे कपड़ा कैसे पहनने का, रोमांस कैसे करने का. एग्जैक्टली एग्जैक्टली सही कपड़े मेरे पे कितना प्लास्टिक लगाना है और फिर कपड़े कितने आदमियों को बदलना है मतलब कितने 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 बॉयफ्रेंड्स या कितने पति बदलना है. पति बदल रहे हो कि क्या कर रहे हो? अरे ये जो नयनतारा है इसके तो मतलब इतने सारे फॉर्मर बॉयफ्रेंड्स रह चुके हैं कि अरे जिस तरह से इसके इतने सारे लीक्ड वीडियोस भी है ना यार. लीक्ड पिक्चर्स लीक्ड वीडियोस. आई एम लाइक थोड़ा मतलब बंद करो यार इतना कुछ. नहीं ये दोनों के बीच सेटिंग हुई है क्या? मेरे को लग रहा है तू इधर से फोटो ले मैं इधर से फोटो लेती हूँ बीच में सेतुपति बकरा बनेगा. ये पीआर के लिए कुछ भी करेगा यार पब्लिक यार. ओके या समथिंग एल्स दीदीज एक्चुअल टैलेंट. लेट्स सी इफ आई हैव दोस पिक्चर्स. दिस इज सच अ डिजास्टर.
ये मूवी ने 2-3 करोड़ भी नहीं कमाया, इतना बड़ा डिजास्टर है ये मूवी। ओह रियली? या इट्स अ डिजास्टर। ओह वाओ, ओके ओके। अगला नंबर हो सकता है तो निवेदा थॉमस भी से ट्यूशन ना ले। निवेदा कीर्ति सुरेश। हाँ हाँ हाँ, सो बट नयनतारा, अरे वाह क्या बात है आयुष, सभी साउथ के एक्ट्रेस के नाम मालूम है तुम्हें? That is what I was thinking about it. पूरा because उसको बॉलीवुड से एक्टर्स के नाम, हाँ एक्टर्स के नाम नहीं मालूम है लेकिन सभी एक्ट्रेसेस के नाम मालूम है, क्या बात है। शर्मा रहे शायद। ओके बट नयनतारा दीदी चैरिटी करती है सुबह को रात को, ऐसे टैलेंट दिखाती रहती है। So, तो कभी चैरिटी में भी दिखा दिया करें ये सब चीज। So, and number one as far as endorsements, if you see anywhere in Andhra Pradesh, Didi is selling gold to, मतलब पैसे है कि नहीं, हमारा तेलुगु गुल्टी पब्लिक तो गोल्ड पहनेगा ही पहनेगा, तो जल विकास वाले पहले ही करवाते हैं सबसे। Exactly. तो अनफॉर्चुनेटली ये आके पूरा सबको गिरवी रख के पब्लिक ये इसके पीछे भागते रहते हैं, जस्ट सेम टू सेम नयनतारा की तरह दिखने के लिए। सो शी हैज आई डोंट नो हाउ मेनी एंडोर्समेंट्स ऑफ सारीज एंड ज्वेलरी एंड ऑल दैट, आई डोंट नो, बट दिस इज। अच्छा कौन है ये लक्ष वाले? बड़ा कहते थे ना कि इसको लगाने से अच्छे अच्छे लोग गोरे हो जाते हैं, तो भाई पहले हीरोइन पे ट्राई क्यों नहीं किया? वो प्लास्टिक सर्जरी के पीछे क्यों हाथ होके पड़ी रहती है? यू आर एन एपिटोम ऑफ डेडिकेशन एंड पर्सोनिफिकेशन ऑफ प्रोफेशनलिज्म। ओके पीआर का देखो कमाल, राउडी पिक्चर्स विशेस समांता अ वेरी हैप्पी बर्थडे। दे कीप ऑन ऐसे ही, मतलब या हाँ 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 ऐसे ही प्रमोट करते रहते, ऐसे ही करते रहते। ये वही है ना पूरा, इट्स ऑल पार्ट ऑफ, मैं बोल रहा हूँ ना इट्स अ बिग इकोसिस्टम ये जो तैयार हुआ है ना, ये एड एडवर्टाइजमेंट का वर्ल्ड हो या ये फिल्म मूवी इंडस्ट्री हो, फिर ये जितने भी रियल एस्टेट के कंपनीज हो, बाकी जितने भी कंपनीज हो, इसका माफिया सब सेटिंग है पूरा टोटल, पूरा पूरा एवरीथिंग इज प्रीप्लान्ड, एवरीथिंग इज प्रीप्लान्ड। ये मैं अग्री करती हूँ सचिन जी से कि ना जैसे हम लोग अभी हमारी रीच है, हम जितना बात करते हैं कि देखो एडवर्टाइजमेंट में भी ये पर्टिकुलर फेसेस ही दिखते हैं, तो यही लोग बिजनेस बना रहे हैं। इज इट पॉसिबल कि जहाँ पे इन्वेस्टमेंट पर्पज है, स्पेशली बड़े बड़े शहरों में, क्या इन्हें अपॉर्चुनिटी सबसे पहले प्रेफरेंस में दी जाती है इन्वेस्ट करने की? इज इट पॉसिबल? क्योंकि बॉम्बे में भी आप देखो जो गिने चुने नाम है उनकी बहुत इन्वेस्टमेंट है बॉम्बे में, बहुत भी कहां से इनके पब्लिक, और ऐसे लोगों के पीछे लॉबी बहुत काम करता है ना, बैकिंग रहता है सॉलिड वाला। हाँ, क्योंकि आप कोई भी कपूर खान कोई भी उठा के देख लीजिए, उनकी बहुत भारी इन्वेस्टमेंट है बॉम्बे में, तो ये इनको प्रेफरेंस दी जाती है पर्टिकुलर कि यहाँ पे ये मिल रहा है, तो दे आर द प्रेफरेंस पीपल टू जस्ट इन्वेस्ट इट राइट अवे ताकि वो अपना मनी ब्लैक एंड व्हाइट कर सकें, वॉट एवर इट इज द रीजन। बट मुझे भी वो चीज लगती है कि दे हैव सम पावर प्रेफरेंसेस जहां पे इन्हें वो चीजें तुरंत तुरंत मिलती हैं। और प्रीति जी आप नोटिस करो एक बात, मैं सॉरी इंटरजेक्ट कर रहा हूं, एक बात आप नोटिस करो, जब बॉलीवुड बॉयकॉट चल रहा था तो सबसे पहला रिएक्शन किसने दिया मालूम है? उद्धव ठाकरे ने। उन्होंने रिएक्ट करके बोला कि बॉलीवुड को हम मुंबई से बाहर लेके नहीं जाएंगे। जब ये बात बोला जा रहा था कि जब हमारे योगी, हमारे बुलडोजर बाबा योगी जी ने बोला कि अभी हम मूवी इंडस्ट्री को नोएडा शिफ्ट करेंगे, तो उन्होंने आके बोला कि हम बॉलीवुड इंडस्ट्री को मुंबई से शिफ्ट नहीं होने देंगे। तो ये प्रूव हो जाता है कि ये पूरा नेक्सस है इनका, पूरा नेक्सस है। और ये नेक्सस सिर्फ एसएसआर के डेथ के बाद नहीं, बहुत समय से चला आ रहा है। और आप याद रखो जब हमारे यहाँ पे जब वैक्सीन निकले थे कोविड के, आपने देखो गिने चुने, जबकि इनकी पीआर नहाने धोने से लेके खाने तक सब जगह इनके पीछे घूमती रहती है, आपने कितने लोगों को देखा कि ये वैक्सीन लेने आए हैं हॉस्पिटल्स में और इनकी पिक्चर ली गई है? कितने लोग थे काउंट करके बताइए कितने लोगों का? सबसे बड़ी मलाइका अरोड़ा खान थी, जिम से सीधा उठ के चली गई वैक्सीन लेने। वही ना, मैं 2-4 गिने चुने, क्या पूरा बॉलीवुड में यही 2-4 गिने लोग हैं? बाकियों को वैक्सीन कैसे मिला, इनको प्रेफरेंस कहाँ से मिली?
बता चाचा कितनी गरीबी आ गई है। ये फोटो ऐसे ही रखना रचना जी, ये फोटो थोड़ा इधर ही रखना, साइड में चलता है एक दो मिनट के लिए ऐसे रखना। पूरे पूरे घरों को वैक्सीन मिल गई जबकि हम लोगों को कॉमन पब्लिक को कितने देर तक अवेलेबल नहीं थी वो मार्केट में, बट इनके सारी पब्लिक ऑल वैक्सीनेटेड थी तो ये प्रेफरेंसेस कहां से मिलते हैं इनको। प्रीति जी मैं आपका ओपिनियन जानना चाहता हूँ इस पिक्चर के ऊपर। पापा जी को टांग दिखाना है, बेटा जी को बॉडी दिखानी है। ये तो मुझे जीती जी का टाइम याद आ गया। That's a good one, Ayush. इसी ये जैकी श्रॉफ है ना? हाँ बेटो, मेरा बच्चा है तू बेटो। ये तो जीती मतलब मैंने बहुत सारे बिकिनी शॉट्स देखे, बिकिनी इतना छोटा चड्डी मैंने अपने जिंदगी में नहीं देखा अब तक। ये तो मतलब अंडर मुझे लग रहा है कि अंडरवेयर को भी काट के ये पहना है इसने। नहीं लेकिन पहले टाइम पे मैंने देखा है कि बॉयज काफी शो ऑफ रहते थे, आजकल भी रहते हैं ऐसा नहीं है, बट आजकल टॉवल वाले आ गए, पहले चड्डी वाले चलते थे। लेकिन है कहाँ मुझे ये लंगोट, ये लंगोट लग रहा है मुझे। इट्स नॉट इवन लुकिंग लाइक अ चड्डी, इट्स लुकिंग लाइक अ लंगोट। ये जो जिम जाते हैं मैं ट्रैक करता हूं कुछ। सचिन बेटो मेरे कपड़े के बारे में कमेंट नहीं करने का इच्छा गावत। बट मैं ये टोटली अग्री करूंगी कि पहले के जो हीरो होते थे वो बहुत सुंदर पर्सनालिटीज होते थे, आजकल के वो वही वैक्स्ड वही सिक्स पैक सब एक जैसे दिखते हैं रोबोट प्लास्टिक के। बट पहले मुझे सिक्स पैक तो नहीं लेकिन मुझे कुछ और ही दिख रहा था सलमान खान के बॉडी में, सिक्स पैक तो मुझे नहीं आ रहे थे, कुछ और ही दिख रहा था सफाई वाला। एक हमने शक्ति कपूर की भी तो देखी थी ऐसी फिल्म पे, आई थिंक मायापुरी मैगजीन की पिक्चर थी, सिल्वर फॉइल लगी हुई ये टॉवल के। अरे अनिल कपूर अनिल अनिल नहीं नहीं अनिल कपूर मुफ्त में बदनाम है, अनिल कपूर ऐसे ही बनाम है। ये देखो ये किससे कम है क्या? एग्जैक्टली बेडू। Even Milind Soman was very popular in pictures. Oof. So Jackie is bada astrologer. सबने सबको Arnold बनना है। Arnold जो bodybuilder था। Ew. सबको लगता है उसकी जैसा बनाना है। आजकल के hero को। ये कौन है? यार ये यार। बेचारे पता नहीं यार किसके गोद में जाके बढ़ गई है। तेलुगु इस फोटो को 5 लोग को शेयर करो, शाम तक ट्विंकल खन्ना इसको तलाक दे देगी। जूडी दैट गाय वाज जैकी श्रॉफ। ये भानुप्रिया के सिस्टर है। हां एग्जैक्टली भानुप्रिया सिस्टर। ओ माय गॉड तब से है यार अक्षय कुमार, कैन यू इमेजिन। अभी एक बात अक्षय कुमार सुनिए, रेखा जी को प्रपोज करने गया था अपनी मां की उम्र की हालत से। अरे मेरे पिताजी इसके उम्र के हैं भाई, अब बताओ। लेकिन कितनी गलत बात है, वो आज भी कृति सेनन के साथ घूम रहे हैं। अतः मेरे पिताजी तो रिटायर के कगार पे आ गए हैं, बोलो। So, दीदी आजकल ऐसे लग रही है, बट अक्षय कुमार जी का एक भी बाल मतलब सफेद नहीं हुआ, देखो कितना रिवर्स एजिंग हो रहा है। क्या बोला आपने? अक्षय कुमार के क्या सफेद नहीं हुए? बाल नहीं सफेद हुए, अरे पुट्टी से सफेद कर देंगे और क्या। सर से लेकर पांव तक सभी सफेद हो गए इसके। सर से लेकर पांव तक। मकर संक्रांति वाले दिन अपनी बेटी के साथ पतंग उड़ा रहा था, सोचो। नहीं तो ठीक है ना, इसके तार उड़ गए पतंग ही उड़ाएगा। अरे रोलर चल गया है, रोलर चला है। मैंने कहा था ना पिच काटने के, पिच पे घास काटने के लिए रोलर चलाते हैं। सुसाइड अटेम्प्ट क्या है? नीचे क्या लिखा था? सुसाइड अटेम्प्ट। सुसाइड अटेम्प्ट। व्हाट इज मिस सेन हाइडिंग? ओह सुष्मिता सेन ने सुसाइड अटेम्प्ट किया था? पता नहीं यार, ये 1996 का है। सिनी ब्लिट्स। हे भगवान, ये सुष्मिता सेन का लाइफ मतलब क्या बोलेंगे। ऑलरेडी मैरिड विक्रम भट्ट के साथ, शी हैड लिव इन रिलेशनशिप सुष्मिता सेन फॉर अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम। कितनी प्लास्टिक सर्जरी है सुष्मिता सेन? एक मिनट
ये मतलब ये तो जैकी श्रॉफ को भी चैलेंज करने वाला हो गया। मोगली, अरे जैकी श्रॉफ छोड़ो, वन मानस को भी करने शक्ति कपूर इज हॉरिबल, दिस इज हॉरिबल, दिस इज एब्सोल्युटली हॉरिबल। इसकी फोटो हम दिखाओ, बच्चे डर जाएंगे आपके घर के। गीता जी क्लासिक, अनिल और अक्षय बाल कलाकार बाल कलाकार हो सकते हैं, लेकिन ये जो इसने जो पहना है, जो भी पहना है, सही में शर्म आ रही है। सनी देओल को भी पीछे छोड़ दिया है, सनी देओल का भी इससे भयानक है। ये आ गया हमारे बाल कलाकार। पट्टा पहना है क्या इन्होंने अपने गले में? कुत्ते का पट्टा होगा। हाँ भाई, इसको एक जमाने में, एक जमाने में नागार्जुन का भी वही था, ऐसा ही अनिल कपूर स्टाइल। Exactly, Anujay. And eyes take up the most. So we use one of the most used sense organs is eyes, and that is used to form images in our brain and thoughts and our subsequent actions and everything. It's very, very dangerous. ये आदमी कब बुढ़ा होगा? इट सीम्स बोटॉक्स की दुकान। आई नो, जितना बोटॉक्स इन लोगों चेहरे पे लगाते हैं उससे ज्यादा हम लोग चेहरे पे, ये भी बोटॉक्स यूज करता है, ये भी बहुत सारा यूज करता है। ये जीतू जी सब एक ही मम्मी में जाएंगे लपेट के। इन लोगों का जन्म इंडिया में हुआ है कि इजिप्ट में हुआ है, ये पहले तय कर लो। बाप रे बाप, मतलब आदि आदि मानव भी डर जाएगा इसको देख के। फर्स्ट पिक्चर इज अवर रन। अरे अरे, जब मैं क्लास 3 में था तब उस समय एक क्विज कंपटीशन हुआ, ये जो मुझे सीडी मिला। पूजा डार्लिंग बोलती है कि ही इज अ क्रीप। पूजा रिप्स महेश भट्ट। अच्छा, आप एलियन जैसे बाप को ऐसे बोलोगी? ये संजय दत्त के साथ कौन है? ये संजय दत्त, माधुरी दीक्षित। माधुरी दीक्षित यार, मैं पहन के फूल खिला। मैं डार्लिंग, तो मुझे एक सीडी मिला तो उसमें वन मानुष ऐसे दिखते थे, आदि मानव ऐसे दिखते थे। दाऊद इब्राहिम के टाइम की टॉप एक्ट्रेस है, दाऊद इब्राहिम के टाइम की टॉप एक्ट्रेस है माधुरी दीक्षित। सो यू नो दाऊद इब्राहिम की टॉप एक्ट्रेस, दाऊद इब्राहिम की रिकमेंडेशन। आई नो, ये दीदी की अभी अभी शादी हुई है, जूलिया, जूलिया डार्लिंग, आलिया, आलिया दीदी। हाँ जूलिया, हाँ। अच्छा, आलिया भट्ट है क्या? इसकी माँ पूजा भट्ट कहाँ पर है? इसको तो आज तक ये भी नहीं पता कि इसकी माँ है कौन। सॉरी सर, इसकी माँ है कौन? सोनी राजाने की पूजा भट्ट है। पूजा भट्ट, पूजा भट्ट है, पूजा भट्ट है ऑब्वियसली। अब पूजा भट्ट को ये भी नहीं पता कि मैं पैदा हुई कहाँ से हूँ, होम डिलीवरी तो नहीं हो गया था मेरा। चिपेंडल शर्ट, आई नो दैट्स ट्रू। गोरिल्ला कपूर, निपुण जी क्या कर रहे हैं, निपुण भाई देखो क्या कर रहे हैं। गोरिल्ला कपूर, पिक्चर ऑफ दैट इन वाटर अगेन। ओके, सो जूडी को बहुत मन है देखने के लिए ये क्या करोगे इनका? अरे हम लोग का सीडी मिला था आदि मानव वाला, वैसे ही दिख रहा है। पोती ज्यादा, आई नो, आई वाज जस्ट थिंकिंग अबाउट दैट। इतना लग रहा है कि अंकल नहीं है, मतलब डैडी नहीं है, दादाजी लग रहा है। कुछ नमूने, ये कौन है? ये पूनम दिल, पूनम दिल, हाँ। थानोस भी लिख देती तो अच्छा रहता ना। बेचारी के हाथ में चार एक 10-15 बाल आ गए होंगे उसको, इसको लिपटते ही। ओ यार, सॉरी सर, दैट इज समथिंग एल्स। Bold and Bored Man Fent 2011. Okay, yes. India Today का यही काम था क्या? I know, 2011 का है। ये कौन है? आशा पारेख है क्या? आशा पारेख है। इतना
यार मधुमक्खी का छत्ता लग रहा है यहाँ पे, शायद बनता है बुचड़ा, बुचड़ा यार उस टाइम को इसको हम लोग बुचड़ा बुचड़ा बोलते थे, बुचड़ा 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 बचपन में मेरे भाई ने ऐसे नहीं, मैं बचपन की कहानी बताता हूँ। मेरे भाई ऐसे ही बचपन में जब छोटा था तो ऐसे ही बैठा था, तो आगे ऐसे ही हेयर स्टाइल वाली औरत बैठी थी, तो मेरे भाई ने बचपन में ऐसे ही हाथ पकड़ के वो खींच लिया, तो उसका बुजड़ा पूरा हाथ पे आ गया। वो सब छोड़ो, इसका जो हेयर स्टाइल मेरे को ना मेरे गाँव की याद दिलाता है। वैसे ही गांव में छत्ते लगे रहते हैं मधुमक्खी के, जहाँ से शहद पूरा प्रोडक्शन होता है। बट उनके फीचर्स आज भी ब्यूटीफुल, माइंड ब्लोइंग। उन दौर की हीरोइन तो अच्छी होती थी, आज के दौर की हीरोइन। आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है ये आशा पारे ये लोग सब बोटॉक्स वोटॉक्स नहीं मारते थे क्या? ये भी बोटॉक्स मारते थे आराम से, उतना ही बोटॉक्स यूज होता है बेचारे में, बड़े बड़े थे कैरम बोर्ड पे चलते ब्रिटिश हो रहे हैं। उतना ही बोटॉक्स इनके चेहरे पे लगता है जितना हम लोग कैरम बोर्ड में खेल लेते हैं। देखो या क्या मेरे डैडी को, मतलब डैडी पीछे होते जा रहे हैं इतनी भारी है मेरे डैडी का पीमन ना कट जाए हीरोइन को लेते हुए, पूरा भी नहीं लिया हीरोइन को। डैडी जी गिर तो नहीं गए इस पोज के बाद पीछे? तभी मैं समझी उनकी बेटी गिरी भी हरकतें क्यों करती है। बट डैडी जी के लिए भगवान ने बेटी भी ऐसे भारी भरकम दी है, भगवान ने इनको बेटी भी भारी भरकम दी है कि बेटा तू हीरोइन को उठाता था ना, अब अपने बेटी को एक बार उठा के देख। आज भी ऐसे ही दिखना चाहते हैं, वो पूरी कोशिश में रहते हैं कि आज भी मैं ऐसे ही दिखूं। सारा बालाजी उलाला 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 जा रहा है। अब मैं जवान हो गई वाला जो गाना था ना, वही वाला हीरोइन पूरी नहीं आ रही है। पूरा बालाजी का पैसा वसूली में है, पूरा बोते जतने लगवाएंगे। आई नो। अच्छा चिरंजीव को देखता हूँ मैं जब, तो वो बाजीगर में जो था पुलिस वाला एकदम कट टू कट वैसे लगता है। ओ बाजीगर मूवी या मदन चोपड़ा वाला की? निपुण जी वेलकम सर। हेलो मैम, हेलो एवरीवन। हाय सर, आपका क्या केंद्र वाली फोटो जितेंद्र वाली फोटो दोबारा दिखाई। हाँ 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 हाँ, देखिए इसकी शक्ल देखिए जरा ध्यान से, बुढ़ापा आ गया हीरोइन को उठाते ही। हाँ। कमर घिस गई। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, देखो देखो ध्यान से देखो, जान निकली पड़ी है इसकी। और निपुण भाजी यही सब देखवा रहे हैं? छोटे छोटे बच्चे भी देख रहे होंगे ये वीडियो। नहीं सर फिल्म देखो ना। हीरोइन पूरी नहीं आ रही है। बेटर कि बच्चे ये देखें रेदर देन वो देखें जो वो लोग दिखा रहे हैं। हीरोइन पूरी नहीं आ रही है अंकल जी के हाथ में, आधी इधर है आधी उधर लटक रही है। अंकल जी को सेटिंग का पेनिस के बाद ही है। द प्रॉब्लम इज मूवी का टाइटल हिम्मत वाला है और इसके एक्सप्रेशन देखो। और पीछे इतने घड़े किस खुशी में रखे हैं बता। ये आपका घड़ा इंतजार में था। 50 रुपए में जितना सेट तैयार हो जाए उतना हो जाए। अरे प्रीति जी जोर जोर से बोल के समझा दो सबको। बैक पेन हुई थी ना, सैटिका पेन हुई थी इस मूवी के बाद ही हुई थी। ये एक अगेन एक औरत है जो कभी बुड्ढी दगना ही नहीं चाहती। आई नो बट मुझे ये दूसरी तो प्लास्टिक सर्जरी की पैदावार है। Exactly. वो ऐसे ही घर में बैठ बैठ के गोरी होगी। वो तो फेयर एंड लवली ब्यूटी। Exactly. ये फोटो देखिए मेरे हाथ से ग्लास गिर गया नीचे। फोटो देखिए मेरे हाथ से ग्लास गिर गया। अरे लंबू चाचा को ये फोटो भेजो। अरे प्रीति जी क्या बोल दिया आपने, लक्स और फेयर एंड लवली से ब्यूटी आता तो ये लोग प्लास्टिक सर्जरी क्यों करवाते? चार बंगले खरीद लिए हैं और इन्हीं की वजह से आज तक हम यहाँ लोग गोरे नहीं हो पाए, सब श्रीलंका निकलने लगे हैं। इंडिया के लोग श्रीलंका बहुत पसंद। नहीं नहीं एक बात का मुझे जवाब चाहिए,
फोटो में फोटो शूट है या इन्होंने सच में ऐसे खिंचवाई थी? अब रिसर्च कर लो क्या होगा, मुझे तो लगता है ऐसे ही तो है। उन दिनों मनीष मल्होत्रा या फिर वो नहीं था ना, कौन था फोटोग्राफर, मैं भूल रहा हूँ, जिसको हमेशा न्यूड। अरे ये मनीष मल्होत्रा का पहला फोटो शूट था, मनीष मल्होत्रा का पहला फोटो शूट यही है शायद। अरे वो कौन, क्या नाम है उस फोटो फोटोग्राफर का? अरे बाप रे, बाप रे बाप, गिर जाएगा हाथ से। अब मैं समझू कि आमिर खान को पीके में इंस्पिरेशन कहाँ से मिला, यहीं से मिला। आमिर खान को पीके में कहाँ से इंस्पिरेशन मिला, वो रेडियो उठाने वाला, यहीं से मिला। कितनी घटिया घटिया सी फोटो है यार ये भाई, तो ऐसे है कि किसी ने इसके घर की बेल मार दी है और ये नहा रहा था। घड़ी को पहनी है वो पता नहीं, घड़ी तो वो दिल्ली के चोर बाजार वाली है। ये नहा रहा था, इसके घर की किसी ने बेल मार दी, बेचारा ऐसे भाग के बाहर निकल गया। याद आ गया, डब्बू रत्नानी को भी पीछे छोड़ दिया उन दिनों के, उसको ज्यादा शौक चढ़ा आजकल के मॉडल्स का। जुड़वा 3 नहीं, इसका नाम होना चाहिए पीके 2, ओरिजिनल पीके। हम पीके हूँ, पीके हैं। नहीं यार, जुड़ी वील कंक्लूड। बेचारा सचिन का भी बहुत था, आई थिंक ही हैज टू स्टार्ट हिज ओन लाइफ, बट गरीब आदमी है। हाँ हाँ बिल्कुल, गरीबी में आटा गीला। लेकिन गलत बात है, हम लोग आजकल के एक्टर एक्ट्रेस को गाली देते हैं। ये देखिए शुरुआत तो 90s से हो गई हेयर स्टाइल। इसी शक्ल देखो ध्यान से, ये वो औरत है जिसने बेल मारी थी और वो अब बाहर आ गया था नहाते हुए। ध्यान से देखो इस औरत को, ये उसी की पत्नी है जो आजकल अपना डॉक्टरी छोड़ के बीवी के साथ घूमता है। इंजेक्शन लगाने बंद कर दिए डॉक्टर बाबू ने। पूरा पकड़ ले भाई, छोड़ियो मत। आप लोग गोविंदा की बीवी को देखा है राइट, इंटरव्यू में डॉक्टर डॉन, शी इज डॉक्टर डॉन। आई फील रियली बैड फॉर गोविंदा समटाइम्स। मुफ्त का चंदन, घिस मेरा नंदन ना, इस हीरोइन का नाम है रवीना टंडन। होली शिट, आई हैव नो आइडिया। बड़ी हंसती है ये, जब भी आएगी किसी कॉमेडी शो में हंस हंस के पगला जाती है। मोटी कितनी है ये? अरे किसी सीरियल में दादी का रोल अच्छे से कर सकती है, जैसे इसके फिजिक है। आप उसके कोई भी इंटरव्यू, कोई भी ऐसा जो शो में आई होगी ना, उसकी बात सुनो, बातें करने का तरीका सुनो उसको। मैंने तो इसको बोला चल तू क्या गोविंदा है, चल तू टॉक लग। इसका हेयर स्टाइल और नटगुल्ली आंटी का हेयर स्टाइल में कोई फर्क नहीं है, इक्वल इक्वल। नहीं बट इसका एक्चुअली ये फोटो के लिए प्रणव कुमार जी सही बोल रहे हैं कि एक्चुअली महेश भट्ट ने बेल बजा दी। बेटा सूरज देख तेरा बाप कैसा दिख रहा है। माय गॉड, ओके गाइस, ये तो फिर भी चलो शरीर पे दिखा रहा है ये सब, फिर भी है यहाँ तो सिक्स पैक दिखा रहे हैं सब, सबको आर्नोल्ड बनना है। आई नो, बहुत है यार एक्चुअली दिखाने के लिए। ओके होल्ड ऑन, आई विल एंड विद दिस वन। सो जैकी श्रॉफ जी अभी पूरा पूरा कपड़े पहने हैं, बट ये थोड़ी देर पहले यही एक्सपोज हो गए थे। आई नो, ओह माय गॉड। सोनाक्षी जी ना, वो सोनाक्षी बेंद्रे है वो? सोनाली बेंद्रे जो कैंसर से मां देकर आई है, वो इनके यहाँ सब मात ही दे देते हैं। संजय दत्त भी तो दे आए हैं मात। जब मैं यंग था ना, 18-19 का,
तब मैं बहुत बड़ा फैन होता था इसका, सोनाली बेंद्रे मुझे बड़ी पता नहीं क्या सुंदर लगती थी, पर अब रियलिटी पता लगी है मुझे इन लोगों की। किताब में फोटो तो नहीं रखते थे? इतना भी नहीं, हम आज भी यंग हैं, इनकी तरह बोटॉक्स लगाए वाले यंग नहीं है, नेचुरल यंग है। So let me show you और क्या क्या ट्रेंड हो रहा है। दीदी दीदी इस यार ये देख लिए हैं। ओके नीचे बप्पी लारी है क्या? हाँ माइकल जैक्सन नीचे बप्पी लारी फोटो है। बप्पी लारी हाँ नहीं माइकल जैक्सन, माइकल जैक्सन यार तो उसको यहाँ तो बक्स देते माइकल जैक्सन को। So आजकल विल स्मिथ इंडिया में है, वही विल स्मिथ जो लतियाया था। So हाँ एंड गंजे पर जोक मत मारो, गंजी पर नहीं। So the all comedians at one place बोल रहे हैं। तो ये बाबा जी के दर्शन करने के लिए आ गए। This तो पूरा दे पब्लिक पूछ रहा है कि क्या चाहिए आपको एंड मन की शांति इट सीम्स। तो दैट्स व्हाट्स ट्रेंडिंग। जस्टिन बीबर आया था 90 लल, कितना कितना तो इसका कॉन्सर्ट का महंगा प्राइस था। ओ वाओ 80,000। Here, okay, so I just wanted to see, show you what is happening. Aajkal America mein bas chari. Oh, sorry, yaar, Sachin, I just saw you here. Okay. So if you see, there is something going on these days in. If you see something, can I see? Okay, I can see a little bit. If you see these days, Johnny Depp karke, there is this banda who is trending. I don't know how many of you know Johnny Depp, but he is supposedly a very versatile actor. Ye wo sab kuch, theek hai? Yeah, aapka voice thoda kam aa raha hai. Main keh raha hu, first Jurassic Park mein tha ye. Oh, okay, okay, okay. Yeah, and aajkal iska kya ho raha hai na ki. अब पता चला बॉलीवुड के हीरो हीरोइंस को दिखाने का कहां से इंस्पिरेशन मिला, यहां से मिला? नहीं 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 क्या हो गया मैं आपको बोलता हूँ कॉन्टेक्स्ट। एम्बर हर्ड बोल के जो एक्ट्रेस है उसका और जॉनी डेप का करंटली ये चल रहा है, कोर्ट रूम ट्रायल चल रहा है। उसने $50 million का डिफेमेशन केस ठोका है इसके ऊपर, इस एम्बर हर्ड के ऊपर। तो एक हियरिंग में ये बोला गया कि ये एम्बर हर्ड ने जानबूझ के उसके बेड पे शिट किया था। 30 सो दिस हीरो उसका एक्स वाइफ एंड इनका कोर्टरूम में अभी चल रहा है उसका लॉसूट। तो व्हाट वी फाउंड आउट लास्ट वीक वाज इट सीम्स कि शी एक्चुअली उसका बेडशीट कवर निकाल के वो उसने वहां पे टट्टी की। तो दैट इज द काइंड ऑफ स्टफ। तो अभी आ जाएगा देश में भी, मतलब पूरा ये या डिफेमेशन केस एग्जैक्टली। अरे जो विल स्मिथ ने लतियाया था वो वाला क्या सीन आ गया? हाँ विल स्मिथ व्हाट? अरे थप्पड़ मारा था ना किसी को चलते अवार्ड शो में। एग्जैक्टली तो इसलिए क्या हुआ? इसलिए वो देश में है ना आजकल बाबा जी के साथ। तो मतलब क्या वो स्पिरिचुअल बनने वाला है यहाँ के? हाँ एग्जैक्टली थोड़ा उसको ही जस्ट वांटेड टू उसको पीस ऑफ माइंड चाहिए अभी। बट दीज आर द टू थिंग्स, सॉरी दिस इज व्हाट वी आर फॉलोइंग नाउ। विल स्मिथ का हो गया, अभी जॉनी डेप का चल रहा है। जॉनी डेप का बीवी की टट्टी, दैट इज द ब्रेकिंग न्यूज दीज डेज इन अमेरिका। तो अनफॉर्चुनेटली पब्लिक को वैसे भी मतलब या हो गया। ओके सो रेडिट यार अजय देवगन का बाद में करते हैं, बजाते हैं बिकॉज अभी टाइम नहीं है। बिकॉज
बहुत कुछ है अंकल रनवे के बारे में, ये मीम बहुत अच्छा लगा यार, इसका कुछ वी नीड टू टॉक। लीला बर्वे जी का कमेंट एब्सोल्युटली करेक्ट है, सच्ची के कारण कटी। Oh my God, लीना जी। ऐसा नहीं लग रहा है कि ये जो है ये भाई साहब किचा सुदीप की जगह, हाँ किचा सुदीप की जगह सलमान खान और वो जिसको थप्पड़ मारा वो विकी कौशल, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी गर्लफ्रेंड को उठा के ले जाने की शादी करने की? One second, टट्टी के कारण कट्टी and this yeah exactly. बड़ी छुपी रुस्तम है। So, ये हो गया, या गाइस एनीथिंग एल्स, आई हैव सम अदर फोटोज, अभी साउथ इंडियन ट्रेंड कुछ दिखाने के लिए है, बट वील डू इट समटाइम दिस वीक, थर्सडे फ्राइडे व्हेनेवर यू गाइस हैव टाइम, बट दिस लेडी ट्रेलर आउट टुडे इट सीम्स, धाकड़, आई डोंट इवन नो हाउ टू प्रोनाउंस, ओप्स, कौन है ये? कंगना दीदी, धाकड़ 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 धाकड़, किसको तो तोप से मारना है इसको? या यू कैन कॉल इट देसी लारा क्रॉफ्ट कंबाइंड विद ब्लैक विडो। ओके ब्लैक विडो, ओह वाओ, सो दे आर ट्राइंग टू डू एन एक्शन ओरिएंटेड मूवी फ्रॉम विद हर। या सो कॉल, कितना भी ट्राई कर लो यार कुछ नहीं होगा, उसी में है एक, ये देखो क्या टाइम, ये देखो छोटू कॉपी कैट, या सिगरेट भी ना आजकल की औरतों को इसी ने सिखाया यार, वो वेमेंस लिबरेशन का ये स्टेटस सिंबल है ना कि मैं मुझे जो करना है मैं करूंगी, वो उस टाइप का एटीट्यूड है। अरे वो रेसली में क्या बोलती है वो डेजी शाह, आर बिजनेस इज आर बिजनेस नन ऑफ योर बिजनेस। इनको भी अभी ना सबक सिखाना बहुत जरूरी है, इन्होंने भी बहुत गेम खेला है एक साल में। एग्जैक्टली, फेक्ता जी और कंगना जी और फुल ऑफ बुलशिट, एंड वो बोलती है कि अजय देवगन जो भी बोला उसमें कोई बुराई नहीं है। इसका है, इसका जो वीग है ये लाल कैसे हुआ, जुबा खेसरी खाने के बाद हुआ क्या? वो इनकी मूवी आएगी ना फिर इनके मुंह से फूल झड़ेंगे अभी थोड़े दिन में, मूवी आने से इसके बाल लाल हो गए। ओह माय गॉड, भाई तुमसे अच्छी तो अलीशा चनोय थी एक जमाने में। आई नो, पता नहीं वो कहां पे है अभी, दीमक की तरह चिपका रहेगा ऐसे, दीमक की तरह चिपका रहेगा ऐसे ऐसे, वो सलमान खान जैसे बादशाह वगैरह टाइप के जो फटीचर गाने आते हैं ना वो लोग सुनते हैं, आई कांट रिमेम्बर कि वो पहले जो पॉप सिंगर्स आते थे कहाँ है, जस्ट सो गुड। आज के बादशाह जैसे जो गाने चलाते हैं ये लोग, ऐसे आधे तो नंगे घूमते रहते हैं, कि गाने क्या है वो सबसे भयानक। अगर हेयर स्टाइल किसी का देखना है वो भी फीमेल सिंगर में तो नेहा भसीन का देख लो। नेहा भसीन, नेहा भैसा, ये कौन है भाई? जग घूमे या थारे जैसा न कोई, विक्रम बेताल की बेताल लग रही है। अरे यार राम से पिक्चर की बुड्ढी नहीं लगेगी। रात को निकलना लगे ना तो सबके हालत से किडनी फेफड़ा से बाहर निकल आ जाए। कौन है? ओह माय गॉड, गरीबों के लिए डिजेनरेट लग रही है ये यार। एक सेकंड, आई जस्ट वांटेड टू से, इसने पूरा एक्सपेरिमेंट हेयर पे कर दिया है। सो लास्ट तेलुगु पब्लिक क्या कर रहा है, जस्ट वांटेड टू शो यू इन द लास्ट 6 आवर्स पब्लिक पूरा सब काम वाम छोड़ के अंकल का मूवी आया है महेश बाबू का सरकार वारी पाटा, ठीक है उसमें कोई आपसे डिमांड कर रहा है एक चीज,
एक यूजर आपसे डिमांड कर रहा है कि चुड़ैल से चुड़ैल का कभी रोस्ट करूं। या इतना कंटेंट है प्रणव जी, ट्रस्ट मी। ओके रिया दीदी का कुछ करते हैं, एडिट करना है मुझे रिया दीदी का रोस्ट, और एल्स एंड सॉरी एंड बादशाह मतलब सॉन्ग लिरिक्स का कुछ कर देंगे। चलिए या कंगना इज अ कैमेलियन एंड शी इज आल्सो वेरी वेरी क्या कर रही है कि दिस डेज शी इज जस्ट वेरी स्मार्ट बिजनेस वाइज, मतलब या इधर उधर मतलब सब जगह पे जा रही है, अपॉर्चुनिस्ट। एग्जैक्टली, थैंक यू, दैट्स अ बेटर वर्ड। तो ये अंकल का आ गया एनिमेशन, ठीक है। तो एसएसआर के मुद्दे पे बात करके इसको मिला क्या? एंड ऑफ द डे आपको तो उसी के पास दंडवत लगाना पड़ा इन लोग के बीच में। एग्जैक्टली, नहीं वो भी वहां पे भी पलट पलट कर दी एंड शी इज लाइक या। बट व्हाट आई एम ऑब्जर्विंग दीस डेज इज सरकार वाली पाटा आ गया है मूवी, आई मीन एक्सक्यूज मी ट्रेलर, एंड तुरंत अंकल लोग पब्लिक पूरा नॉर्थ से साउथ तक मूवी रिव्यूज करने शुरू हो गए हैं। एंड सरकार वाली पाटा ऑफिशियल ट्रेलर रिएक्शन, ओके ये परब्रह्म सिंह, पता नहीं उसको तेलुगु सीख लिए कि मालूम नहीं है, बिकॉज इतना कुछ रिएक्शन वीडियोस में सब लोग तेलुगु मूवीज का भी रिएक्शन करना शुरू करते हैं। सो अरे एक ना एक शर्मा करके वो भी यही काम करती है। दीक्षा शर्मा, खुले हुए हैं और उन्हें कुछ नहीं आता जाता और बैठ जाते हैं वो रिएक्शन देने इंडियन इंडियन कंटेंट के ऊपर। हाँ तो उसके बाप ने कहा होगा ना बेटा घबराना नहीं है, वो तो खुद भागा हुआ है, घबराना नहीं है। Oh, I know. ये तो मैं जानता हूँ किसकी फोटो लगाई आपने, ये तो जावेद चौधरी है ब्लू वाला। Because ये आयुष ने भेजा था, just want to see. हाँ, जावेद चौधरी है जो साड़ी में बैठी है, वो पुरानी मिनिस्टर है जिस बंदे को पकड़ रही है, ये नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में मिनिस्टर था, इनको जानता हूँ इनको। Oh my gosh, and she beats him, like, slaps him? शुक्र है थप्पड़ मारा, नहीं तो चाइना वालों की तरह कुंफू ना मार देती। वो जावेद चौधरी खड़ा होकर देख रहा है, जावेद चौधरी को ना तालिबान ने वो दी थी धमकी दी थी, अगर तूने अब कोई भी प्रोग्राम किया मुस्लिम्स के ऊपर तो हम तुझे मार देंगे। तब से ये बंदा ऐसे प्रोग्राम करने लग गया। पाकिस्तान में तो फिर भी ऊपर से ऑर्डर आता है कि आपको किस मुद्दे पे बोलना होता है, इंडिया में ऐसा है नहीं, किसी को भी लताड़ दो, वहां पर ऐसा नहीं, आर्मी वालों को लताड़ोगे सीधा जाओगे। Okay, so just इस मूवी के बारे में जानना हो yeah. तो सबसे बढ़िया मेजर गौरव आर्या के वीडियो देख लो, पूरा कच्चा चिट्ठा खोल देते हैं। नहीं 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 मेजर गौरव आर्या यार आई यूज्ड टू फॉलो बट अनफॉर्चुनेटली 3 months अगो ही सेड कि द बेस्ट मूवी इन द वर्ल्ड इज जूनियर बच्चन का जो भी मूवी है गुरु या समथिंग, तब से मैं अनफॉर्चुनेटली टू अनफॉलो। लेकिन वो ज्यादातर डिप्लोमेसी की बात करते हैं, ये फिल्म वगैरह की बात नहीं करते हैं। मूवी वाली की बात करते नहीं है, ही जस्ट लॉस्ट हिज फादर यार, अभी थोड़े दिन पहले, तो आ नहीं रहे थे 1 महीने से, अब दोबारा आने लगे हैं। ओ वाओ, ओके ओके यार, बड़ा अच्छा वीडियो होता है उनका। बट ओके सो या बट या आई नो आई यूज्ड टू लाइक हिम, ही वाज ऑसम, बट पता नहीं। ठीक है, I just wanted to show you last photo. Anything else? Any comments? Closing comments, guys? मेरा कमेंट तो यही है कि मुझे कभी भी टाइम से YouTube जो है ना इसकी नोटिफिकेशन नहीं भेजता। Oh, I don't know why. I'm sorry. और उम्मीद करता हूँ कि ये हो जाए, क्योंकि ये आप ही के चैनल पे क्या हुआ कि चुड़ैल चक्रवर्ती का वीडियो बना कंटेंट है उड़ा दिया YouTube ने। Today we're going to be eating the carrot. नहीं हो रहा है ऐसे ही कुछ, यहाँ पे तो कुछ ज्यादा ही मार रहे हैं, because obviously I'm trying to play and अभी थोड़ा बीच में I played a song or something, right? तो 5 seconds से ऊपर if I play it then मारेगा, it's okay. Call.
डॉलर की जगह कॉलर वाला फोटो एक बार दिखा दो, एक सेकंड रुको, डॉलर के वांटेड टू सी इफ आई कैन फिगर दैट आउट, बट बीच में ये वीडियो देख लीजिए. प्रीति एनीथिंग एल्स? नो, आई जस्ट वांटेड टू चेक इफ आई नीड टू सेंड यू समथिंग वेयर आई कैन सेंड. प्राइवेट चैट में है, देख रही है वहां पे, यू कैन सी प्राइवेट चैट. ओके, या आई कैन सी प्राइवेट चैट. ओके, या ओ अच्छा, वहां पे भेजू मैं, बट आई हैव टू सेंड यू इन लाइव ओनली, आई कांट सेंड यू बिफोर. ओ यू वांट टू सेंड, या नो नो, आई विल सेव इट एंड आई विल, और डू यू वांट माय नंबर, आई कैन पोस्ट इट हियर इन द प्राइवेट चैट. या इफ यू कैन प्लीज, सो दैट आई कैन सेंड यू बिफोर द प्रोग्राम स्टार्ट. या प्लीज. Thank you. आज काफी सारे भालू देखे ना, तो मेरा दिल दिल मचल गया. मचल गया. ओके दीदी, कपड़े पहनो प्लीज. अरे अनुज जी, क्या हो गया सर आपको? आपको तो यूजुअली नहीं, आई जस्ट वांटेड टू शो यू, ये दीदियां दे वांट टू ईट पेपर्स, मतलब बहुत मिर्चा खाना चाहते हैं, एंड बाद में क्या होता है उनका देखते हैं. टिकटॉक वीडियो है ये. Today we're going to be eating the Carolina Reaper pepper. These are the world's hottest pepper. It's still burning. She's just sitting here drooling. Lay back. Holy shit. Are you okay? That wasn't a good idea. Holy hell. I'm gonna put her in the air. Damn, I didn't think I hurt that bad. This is not good. This is not fucking good. You okay? You feeling any better? So, this is what girls are doing these days to pass time. So, okay. So, Leena ji, आपके लिए gift, because आप देखना चाहते थे कि teddy bear, हाँ? Teddy bear. Gorilla bear. Teddy bear, my teddy bear. Gorilla bear. Okay guys, thank you so much guys, until next time. Bye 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 bye, bye. Bye. Nipunji, thank you sir. Bye guys, thank you so much. Sorry, nightmares aa jayenge shayad is concrete ko dekh ke. mushkil nahi, namumkin hai. Yeah.